السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ تمام میرے بچے، میرے طلبہ طالبات؟ کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں سب؟ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ چلے جی، شکر ہے آپ کو آواز آ رہی ہے میری۔ تو ہم شروع کرتے ہیں اللہ کے بابرکت نام سے۔ جمعہ کا دن ہے، بابرکت دن ہے، یہ مغفرت والا دن ہے۔ آج پھر ہم مطالعہ پاکستان کے جو تحریک ہے مسلمانوں کی، اس پہ بات کریں گے۔ کچھ چیزیں آپ کو آلریڈی آتی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ تحریکیں کون کون سی تھیں جو میجر ہیں، جنہوں نے بہت بڑے کارنامے بھی سر انجام دیے، جو بہت اہمیت کے حامل ہیں مسلمانوں کی تاریخ برصغیر میں، تاریخ۔ میں الحمدللہ ٹھیک ہوں نمرہ صاحبہ، آپ بھی امید ہے خیریت سے ہوں گی، تمام بچے خیریت سے ہوں گے، اپنے گھر خوش ہوں گے۔ تو آج پھر ہم شروع کرتے ہیں تحریک مسلم کی، تحریکیں، موومنٹ آف مسلمز ان سب کانٹیننٹ۔ چلے شکر ہے ہیرا ظفر، اگر آپ سب لوگ خیریت سے ہیں تو اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو یوں ہی سب کو ٹھیک ٹھاک رکھے۔ توصیف صاحب آ گئے ہیں، آن لائن ہو گئے، وعلیکم السلام۔ چلے جی، پی پی ٹی شو ہو گئی آپ کے پاس، بلا تاخیر ہم شروع کرتے ہیں اس سے پہلے کہ بعض کی انٹرپشن ہو جائے۔ چلو جی، لگتا ہے شبہ کو آواز نہیں آ رہی، لبینہ کو بھی نہیں آ رہی آواز۔ مجھے لگتا تھا کہ ہینڈ فری سے، میں نے لاسٹ ٹائم ٹیسٹ کیا تھا کہ ہینڈ فری سے آپ لوگوں کو صحیح آواز آنی شروع ہو گئی تھی، تو آج پھر ہینڈ فری میں لے کر آیا ہوں کہ آپ لوگوں کو آواز کا کوئی ایشو نہ ہو۔ امید ہے اب آپ کو آواز آ رہی ہوگی، آپ لوگوں کو، بچوں کو، اب ٹھیک ہے آواز؟ چلے شکر ہے آواز آ رہی ہے۔ کچھ بچوں کو شاید ایشو تھا، مجھے لگا کہ شاید میری طرف سے ایشو ہوگا۔ جی، مسلمانوں کی تحریکیں، مسلمانوں کی تحریکیں، ہم نے مجدد الافسانی کی اصلاحی تحریک پڑھ لی، ملی اور اصلاحی تحریکوں میں مجدد الافسانی کی۔ آپ ایک صوفی بزرگ تھے، صوفی شخصیت تھی، اور آپ نے تصوف کا جو تصوف کے اندر، عقائد کے اندر جو ہندوانہ عقائد شامل ہو گئے تھے، آپ نے ان کو پاک کیا اور مسلمانوں کو تصوف کو کے جو وہ فلسفہ جو تھا وحدت الوجود کی، کو ایک نئی شکل وحدت الشہود کی دی۔ سب سے بڑا کارنامہ آپ نے جو عقائد کے حوالے سے مسلمانوں کو بابر کروایا، وحدت الوجود سے وحدت الشہود کی طرف۔ اور دوسرا کام، آپ نے ایک خلیج جو تھی دونوں قوموں کے درمیان، آپ نے اس کو وضاحت کی کہ یہ دونوں عقائد ایک دوسرے کے ساتھ مل ہی نہیں سکتے۔ یہ بڑی کوشش کی جا رہی کہ وحدت الوجود جو ہے مسلمانوں کا جو فلسفہ ہے، ہمارے ہم برہمن بھی وحدت الوجود پہ بلیو رکھتے ہیں، تو دونوں کا عقائد کا فلسفہ ایک ہی ہے، تو ہم بتوں کی عبادت کرتے ہیں اور اس میں خدا کو دیکھتے ہیں، اور آپ اس ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں، مطلب کہ وحدہ لا شریک، ہم بھی اس بتوں کے اندر اسی وحدہ لا شریک کو ہم پہچان کر رہے ہوتے ہیں، اسی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ نے، مجدد الافسانی نے ان دونوں کے عقائد کو کہا، فرمایا آپ نے کہ یہ دونوں کے عقائد ڈفرینٹ ہے، مسلمانوں کا خدا اور ہے، ان کا خدا اور ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو فلسفہ، اور دوسرا پھر خلیج کی وضاحت کی۔ اس کے بعد پھر آپ نے کیا کیا کہ پھر عوام مخلوق کی طرف آئے،
मखलूक में सबसे पहले जो बादशाह था उसके दीन इलाही की मुखालफत की आपने, ठीक है। आपको मैंने एक सिक्वेंस से ये सारी स्लाइड्स आपके सामने रखी हैं। बादशाह को आपने किया, फिर उसके जहांगीर के तख्त नशीनी होती है तो आपने जहांगीर को से मुलाकात करके और खतूत के जरिए से जो दरबार के अंदर जो रसूमात थी आपने गलत, जैसे कि सजदा ताज़ीमी वगैरह की, तो आपने उन रसूमात से पाक किया दरबार को और उसके जहन को भी, शहनशाह उसके जहांगीर के जहन को भी। बादशाह के बाद तो उसका बेटा जहांगीर आ गया, ठीक है, और उसके बाद फिर आम आवाम की तरफ आप रहमतुल्लाह अलैह आते हैं। उमरा की इस्लाह की, फिर अवाम और सूफिया की इस्लाह की, ठीक है, फिर सिलसिला नक्शबंदिया की तंजीम की, मुसलमानों का तहफ़ुज़। उम्मीद है ये सारी लाइन्स आपको अच्छे से याद होंगे, अल्लाह करे अगर ये पेपर में आ भी जाता है, बहुत आसान है इस पर लिखना। इन हेडिंग्स के अंदर आप पाँच पाँच छः छः लाइन्स आप लिख सकते हैं, ठीक है। दीन की तजदीद की और फ़रोग दिया, तजदीद का मतलब है कि जो खराफात दीन के अंदर शामिल हो गई थी, दीन का हिस्सा बन गई थी, आपने उनकी निशानदही करके फरमाया कि ये दीन का हिस्सा नहीं है, ठीक है, आपने उस उनको आज़ाद करवाया, साफ किया दीन को इन खराफात से। फिर अलामा इकबाल का खराज अकीदत आपको पेश किया ही जाता है, पेश किया अलामा इकबाल ने कि ज़िद्दैन को जमा करने में मजमर खतरात से, कि ज़िद्दैन के हिंदू मत और इस्लाम एक दूसरे की ज़िद्द हैं, दोनों के अकायद एक दूसरे की ज़िद्द हैं, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, ठीक है। तो आपने जो इन दोनों को जमा करने की कोशिश की, कुछ हिंदू ब्राह्मणों ने कोशिश की और कुछ शहनशाह अकबर ने भी कोशिश की, ठीक है, दीन इलाही को बनाकर, तो इन दोनों ज़िद्दैन को मतलब एक सारे मज़ाहिब का मजमूआ एक दीन दीन इलाही के नाम से बनाने की कोशिश की, ज़िद्दैन को जमा करने में, और इसके जमा करने में मुज़मर खतरात थे, आपने पहले ही उनको भांप लिया था, अल्लाह ने आपको पहले ही आगाह कर दिया। ये अल्लामा इकबाल का आपको खराज अकीदत है, ठीक है। आज फिर आगे चलते हैं, शाह वली अल्लाह मुहद्दस देहलवी, दूसरी जो तहरीक शाह वली मुहद्दस देहलवी की तहरीक थी। आपका नाम शाह वलीउल्लाह है, आप 12 फरवरी 1703 को दिल्ली में पैदा हुए। वो मुझे ये बताइए हजरत मुजद्दद अल अफसानी नाम लिखिए, कोई बच्चा लिख सकता है तो उनका मुजद्दद अल अफसानी। चलो थोड़ा सा दो मिनट आपसे लेता हूँ मैं। मुजद्दद अल अफसानी का असल नाम क्या था और आपकी तारीख पैदाइश? कोई बच्चा बता सकता है? है किस में इतनी जरूरत, इतनी हिम्मत, इतना हाफिजा? किसके बाद इतना? तौसीफ हुसैन अहमद सरहिंदी, नाम अहमद है, सरहिंदी की वजह से आपको सरहिंदी कहा जाता है, नाम आपका अहमद है। तौसीफ जिंदाबाद, शुक्रिया आपका। 15 जून 1564 में, ठीक है, जून 1564 में पैदा हुए। तारीख के में एक बच्चे, एक दो बच्चों ने इतराज़ भी किया था कि उनके पास कुछ और लिखी हुई है, तो आप जून 1564 भी लिख देंगे, अगर एग्जाम में पेपर सवाल आ जाता है तो आप जून 1564 भी लिख दें तो भी ठीक रहेगा। अलीज़ा शौकत आपका भी शुक्रिया। जी निबरा साहब आपको भी बताता चलो, शेख नाम नहीं होता, शेख एक मनसब है तसव्वुफ का, मुर्शद को शेख कहा जाता है। नाम आपका अहमद है, सरहिंद में पैदा हुए इसलिए सरहिंदी कहलाए, सरहिंद से ताल्लुक था आपका। जी अच्छा, बहुत शुक्रिया, उम्मीद है कि आपको और भी बहुत सारे पॉइंट्स याद होंगे, ये अगर आपको बात याद है तो अच्छा। जी इन सूफिया कराम की ज़िंदगी का कम अज़ कम बुनियादी बातें आपको याद होनी चाहिए, इन्होंने के क्या कारनामे थे। मैं आपको सच्ची बात बताऊं बच्चों, आज के दौर में भी बहुत कम इनकी शख्सियात के बारे में बात की जाती है सूफिया कराम की। अब मैंने बहुत सारे लोगों को मिला, बड़े मैंने जुमा के खुतबा में भी मौलवियों को बयान करते सुना है, अक्सरियत जो है ना वो इनके शख्सियात पे बात नहीं करते, वो इनके मौजज़ात जो इनसे करामात सरजद हुई
उन पे बात करते हैं, उन वो भी बहुत सारी जो है ना वो ऐसी हैं कि जो अकल से मावरा होती हैं। मतलब मैंने भी मतलब जितना इल्म हासिल किया कि मेरे तक भी वो बात अभी तक नहीं पहुंच पाई कि जो वो इस तरह से वो कर रहे होते हैं। सूफिया कराम की ज़िंदगी अकल के बिल्कुल ताबे, शरीयत के बिल्कुल ताबे होती रही है। इनकी हमें बुनियादी तालीमात का पता होना चाहिए। आपको मुजद्दद अलफ़सानी की तालीमात का मुझे उम्मीद है बखूबी आप अंदाज़ा हो गया होगा, पता चल गया होगा। एक शख्सियत, एक बार शख्सियत ऐसी आई कि उसने भांप लिया कि अभी हिंदुओं के अकायद मुसलमानों के अकायद को मिलाया जा रहा है, तो आपने उसके खिलाफ जद्दोजहद शुरू कर दी। तो दुनिया ने देखा और आज भी उनका नाम, आज भी नाम जिंदा है। लोग उनके ऊपर इवन के PhD का थीसिस लिखते हैं मुजद्दद अलफ़सानी के शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं पर। मेरा ख्याल है कि कम व पेश भी 20 से ज़्यादा उनके ऊपर PhD लोग कर चुके हैं। 20 से ज़्यादा, मैंने बहुत कम तादाद बताई है, लोग आपकी शख्सियत पे PhD कर चुके हैं। ठीक है, तो इनकी शख्सियत सबसे पहले औलिया अल्लाह की, इनके बलियों की, इन सूफिया इकराम की हमारे मद्देनज़र होनी चाहिए। मुकाम जो मिला वो अल्लाह ताला की तरफ से उनको मिला है, उस पर हमें उनको खराज तहसीन पेश करना चाहिए। ठीक है, मुझे तो अलफ़सानी का आपको पता चल गया है, समझ आ गई है, कहीं बच्चों को नहीं समझ आई तो मुझसे पूछ सकता है किसी बात भी अगर समझ नहीं आई। मैंने 10 पॉइंट बना के लिखे हैं पेपर में, अगर आपको 7-8 भी जेन में आ जाते हैं तो आप उन पर अच्छी खासी बहस कर सकते हैं, आधा आधा पेज एक पॉइंट पर आप लिख सकते हैं, 2-3 और आप भी आप इसमें से बना सकते हैं जो मैंने आपको बातें बताई हैं। हज़रत शाह वली उल्लाह मुहद्दिस दहलवी, आपको मुहद्दिस दहलवी कहा जाता है। मुहद्दिस कहते हैं कि ऐसा शख्स जिसको एक ख़ास तादाद है, उतनी हदीस ज़बानी याद हो, सनद के साथ याद हो, सनद और मतन दोनों इसको याद हो। मतलब एक हदीस है इन्ना माला मालो बिन नियात, ये पूरी हदीस याद हो और उसके साथ इसके पीछे जो सनद है कि जिसने फ़लाँ ने फ़लाँ से रवायत किया, फ़लाँ ने फ़लाँ से ये सुना, फ़लाँ ने फ़लाँ की मजलिस में बैठे थे, उसके शेख ने उसको ये बताया, इस तरह से पूरी सनद जो है ना ये पीछे जाके रसूलुल्लाह सल्लम के साथ मिलती है, वो सारी सनद भी याद हो, हर हदीस की पूरी हदीस का मतन भी याद हो, उसको मुहद्दिस कहते हैं। तो दहलवी शरीफ में, दिल्ली शरीफ में रहे इसलिए आपको दहलवी कहा जाता है। तो शाह वली उल्लाह, आपका असल नाम शाह वली उल्लाह है। आप 12 फरवरी 1703 में पैदा हुए दिल्ली में। वालद शाह अब्दुल रहीम थे, आपके वालद साहब भी बुजुर्ग थे, जैसे मुजद्दद अलफ़सानी के वालद साहब बुजुर्ग थे। इनकी बुजुर्गी उनके बुजुर्गी में ये फ़र्क है कि ये आलिम थे और मदरसा भी चलाते थे, वो सूफी बुजुर्ग थे मुजद्दद अलफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह के जो वालद साहब थे। ये इनके वालद शाह अब्दुल रहीम एक बहुत बड़े आलम दीन थे और अपना मदरसा रहीमिया अब्दुल रहीम से रहीमिया चलाते थे। ठीक है, आप मुसलमानों की दीनी अखलाकी और मुआशी पस्ती पर परेशान थे। हज़रत शाह वली उल्लाह, ये मैं आपका इनका बैकग्राउंड बता रहा हूँ शाह वली उल्लाह का, कि कहाँ पैदा हुए, आपके वालद साहब के थे और उनके वालद साहब का अपना मदरसा था, उनमें शाह वली उल्लाह खुद नहीं भी तालीम हासिल की, फिर आप मदीना शरीफ भी चले गए शाह वली मुहद्दिस भी। आप मदीना हज के लिए जब गए तो वहाँ पर कुछ 3 साल, शायद 3 साल या 5 साल वहाँ पर क़याम किया, वहीं पर रहे, वहाँ पर बैठ के वहाँ के जो उलमा थे उनसे कस्बे फैज़ किया, हदीस सीधी हदीस का इलम सीखा, हदीसें याद की, हदीस के सनद याद की सारी शाह वली उल्लाह ने। ठीक है, जब वापस आते हैं तो आपने मुसलमानों की हालत देखी, यहाँ पे दीनी हालत देखी, अकायद में फ़र्क आ चुके, जैसे जिस पे के हज़रत मुजद्दद अलफ़सानी रहमतुल्लाह ने बड़ी कोशिश की उनको अकायद को ठीक करने के लिए, दीनी की रसूमात में हिंदवाना रसूमात शामिल हो गई थी दीन में, और इसी तरह अखलाकी तरबियत भी मुसलमानों की यहाँ पे नहीं हो रही थी और मुसलमान अखलाकी पस्ती का शिकार भी थे और मुआशी पस्ती भी थी, इक्तिसादी तौर पर भी मुसलमान कमज़ोर होते जा रहे थे, 1703 की बात है। ठीक है, इक्तिसादी तौर पर कमज़ोर क्यों थे, अभी तो अंग्रेज़ यहाँ पे काबज़ नहीं हुए थे, अंग्रेज़ तो फिर आके 1857 की जंग आज़ादी में आप देखते हैं उससे कुछ अर्सा पहले, 50 साल पहले शुरू किया था अंग्रेज़ों ने काम यहाँ पे, और ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से
यहाँ पे मिशनरी इदारा बनाया, ये 1700 के आखिर की बात है, आखिर की। लेकिन अभी तो अंग्रेज का दौर नहीं है 1703 में, फिर भी इस्लाम माशी पस्ती का शिकार थे। क्यों? उसकी वजह ये थी कि बड़े सगीर में अंग्रेज दौर से पहले जब मुगल हुकूमत यहाँ पे थी मुगलों की, तो इनके अकबर औरंगजेब आलमगीर का ही ये दौर था। उस दौर में आकर मुसलमानों उसके मुस्लिम हुकूमत जो मुगलों की हुकूमत, मुस्लिम हुक्मरान जो मुगल थे उनके दौरे हुकूमत में यहाँ पर खाना जंगियाँ शुरू हो गई। मरहटे एक कौम का नाम है, मरहटे उनको कहा जाता है, उन्होंने इंतशार फैलाना शुरू कर दिया रियासत के अंदर और कुछ जगह पर, कुछ इलाकों पर उन्होंने कब्जा भी कर लिया मरहटों ने। और अपनी वो सल्तनत जो थी, दारा इख्तियार जो था, उसको बढ़ाने में लग गए। जंगजू कौम थी मरहटों की, तो मुगल शहनशाह ने इसके अलावा और भी कुछ ग्रुप मुख्तलिफ जगह से इलाकों से रियासतों से जो सरदार थे उन्होंने हुक्मरान के खिलाफ बगावत शुरू कर दी। तो खाना जंगी की वजह से मुसलमान की जो हालत थी, मुसलमानों की जो हालत थी, सियासी हालत भी और माशी हालत भी अबतरी का शिकार हो चुकी थी शाह वली अल्लाह मुअज्जज देहलवी के दौरान के दौर में। मदीनी तौर पर भी गए, ठीक है, क्योंकि तसव्वुफ़ के अंदर भी, अकायद के अंदर भी ब्राह्मणी जो हिंदू मत के जो असरात शामिल होना शुरू हो चुके थे। दीनी हालत भी गई और अखलाकी तौर पर भी पस्ती का शिकार थे, बहुत सारे अखलाकियात ऐसी शामिल कर ली गई दीन की मुसलमानों में, और वो अपने मतलब माशरे के अंदर रहते हुए उसमें झूठ फरेब जो मुसलमानों का शेवर नहीं था, ठीक है, वो शामिल हो गया, धोखादेही शामिल हो गई, सूद शामिल हो गया, ये सारी अखलाकी पस्तियाँ मुसलमानों में शामिल हो गई, ठीक है। और फिर माशी पस्ती, माशी इक्तसादी हालत, मईशियत जो थी वो भी ख़राब थी शाह वली अल्लाह मुअज्जज देहलवी ने। अब इतनी चीज़ें ख़राब को सही करने के लिए वाकईतन एक ऐसे शख्सियत की ज़रूरत थी कि जो इन कमज़ोरियों को भांपे, इनको जांचे, इनकी जांच परख करे और फिर उनको सुधार ले, उनको सुधारे। अच्छा, फिर से सबसे फिर अहमद शाह अब्दाली को हिंदुस्तान हमलावर होने के, अफगानिस्तान बड़े सगीर से बाहर, अफगानिस्तान से आपने अहमद शाह अब्दाली को जो वहाँ का हुक्मरान था अफगानिस्तान का उस दौर में, आपने उसको खत लिखा कि इन मराठों को कम अज़ कम इनका तो आके सीधा करें ना, इनके ऊपर कब्ज़ा करें, इनको इनकी ताकत को मलियामट करें, ये मुस्लिम हुकूमत के खिलाफ जो है वो कार्रवाई करते हैं और इन्होंने नाक में दम करके रखा हुआ है हुक्मरानों के, मुस्लिम हुक्मरानों के, और मुसलमानों के जो गवर्नमेंट है जो निज़ाम है वो धर्म भरम है। तो आपने अहमद शाह अब्दाली को खत लिख में ये सब कुछ बताया, फरमाया और फरमाया है कि मैं आपको यकीन यकीन दहानी कराता हूँ, कुछ फौज आप साथ लेकर आए, कुछ मैं आपको यहाँ से फौज यहाँ की अवाम आपको साथ दूंगा, हम एक साथ मिलकर इन मराठों का मुकाबला करेंगे, ठीक है। तो आपने अहमद शाह अब्दाली को हिंदुस्तान हमला आवर होने की दावत दी और मुगलिया सल्तनत के दुश्मन मराठों का खात्मा 1763 में पानीपत की तीसरी लड़ाई में, अहमद शाह अब्दाली ने कितने हमले किए पानीपत के मुकाम पर, तीसरी जब जंग होती है उस जंग में मराठों की ताकत का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा कर दिया अहमद शाह अब्दाली और शाह वली अल्लाह मुअज्जज देहलवी, सियासी बहरान था उसको ख़त्म किया, ठीक है, ख़त्म करने की एक पूरी कोशिश की सियासी बहरान को मराठों के खात्मे के साथ। समझ आ रही बात क्या आपको, मेरी आवाज आ रही है ना? आप मुझे सुन रहे हैं बच्चे?
चलो शुक्र है आपको आवाज़ आ रही, मुझे लगा कि शायद आपको आवाज़ नहीं आ रही। जी शाहबली अल्लाह मोहद सेलवी रहमत ने फ़ारसी में तर्जुमा आपके जो अबकारनामे हैं उस पर ज़रा तवज्जो की ज़रूरत है आप लोगों की, इसको अच्छी तरह से समझ लें। आपने हज़रत मुजद्दुद्दौला सानी के कारनामे आपने देख लिए कि उन्होंने तसव्वुफ़ का और फिर खलीज का बताया मुसलमानों हिंदुओं के दरमियान, और फिर क्या बताया शहनशाह अकबर को, फिर जहांगीर को, फिर उमरा को, फिर आम आवाम की तरफ आए। ठीक है मरियम सज्जर, आज ही तो आवाज़ साफ है सर जी, इसलिए तवज्जो से सुन रहे कमेंट नहीं कर रहे। अच्छा जी, मुझे लगता कि मुझे लगा कि सो गए या फिर नेटवर्क सो गया। आपका रिस्पॉन्स आना अच्छी बात है और मुझे पता चलता है कि आप ही मौजूद होते हैं। मैं और दिल जमी के साथ फिर डट कर पढ़ाता हूँ आपको कुरान मजीद का फारसी ज़ुबान में तर्जुमा। सबसे पहला काम जो शाहबली अल्लाह मोहद्दिस देहलवी का जो मशहूर ज़माना है आज भी, और इस पर बहुत सारे एतराज़ात भी हुए जब शाहबली अल्लाह मोहद्दिस देहलवी ने इस कुरान पाक का तर्जुमा किया फ़ारसी में। तो कहा जाता है कि बड़ी मशहूर बात है, आम कहा जाता है। ठीक है नज़फ़र आप जाग रहे हैं शुक्र। कहा जाता है कि जब फ़ारसी में तर्जुमा किया हज़रत शाहबली अल्लाह ने कुरान पाक का, तो इस बहुत सारे उलमा ने वक़्त के उलमा ने इस पर एतराज़ात किए कि भाई आपने कुरान को क्या रंग दे दिया। कुरान जब अरबी में नाज़िल हुआ है तो उसको अरबी में ही पढ़ना चाहिए, अरबी में ही करना चाहिए, बात करनी चाहिए। आपने तो बिदअत कर दी, एक नई चीज़ पैदा, इसके बारे में ना कोई हदीस मिलती है ना कोई सहाबा कराम का इस पर कोई अमल मिलता है। ठीक है, तो आपने क्यों ये एक नई चीज़ है इसका तर्जुमा करके, कुरान तो अरबी में है तो अरबी में ही इसको चाहिए। ठीक है, शाहबली अल्लाह मोहद्दिस देहलवी ने लेकिन इसके जब फारसी तर्जुमा किया तो आपने फरमाया कि कुरान समझने की किताब है। हम लोगों की ज़ुबान अरबी थी और अरबी में नाजिल हुआ, हम लोगों की ज़ुबान यहाँ पे कौमी ज़ुबान तो फारसी है और जो भी तरह की ज़ुबान है, तो हमें इसको समझने के लिए हमें अपनी ज़ुबान में इसको इंटरप्रेट करना है, इसको ट्रांसलेट करना है, तो हमें समझ आएगी कि क्या कहा जा रहा है, क्या फरमाया जा रहा है। कहा जाता है कि ये सबसे पहला तर्जमा था कुरान पाक का जो किया गया, इससे पहले कुरान पाक का तर्जमा नहीं किया गया था, इसको ट्रांसलेट नहीं किया गया था, किसी ने जरूरत ही नहीं की ऐसी। अमूमन ये बात मशहूर है लेकिन ये बात गलत है, इससे पहले भी कुरान पाक के तर्जमे, हाँ बरे सगीर के अंदर ये पहला तर्जमा था शायद, ये भी मैं कन्फर्म नहीं कह सकता। कुरान पाक इससे पहले भी तराजम हो चुके थे, इवन के हज़रत सल्लम ने भी इजाज़त दी थी इवन के खसूसी तौर पर हम फारसी की बात करें क्योंकि ये फारसी में तर्जमा किया शाहबली अल्लाह मोहद्दिस देहलवी ने। हज़रत सलमान फारसी का नाम आपने सुना होगा, सलमान फारसी हज़रत सल्लम के एक गुलाम सहाबी थे, आप सल्लम के सहाबी थे, बहुत मोहब्बत रखने वाले सलमान फारसी, जिनके मशवरे से एक ऐसा गजबा पेश आया जो मदीने शरीफ के अंदर गजबा अहज़ाब कहा जाता है, उसको गजबा खंदक भी कहा जाता है, खंदक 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 को दी गई, बहुत बड़े गढ़े उनके अंदर फिर आग जलाई गई ताकि फौज जो है ना वो इसको पार करके इस हमारी तरफ आ ही ना सके। ठीक है, गजबा अहज़ाब में, तो ये आप ही के हज़रत सलमान फारसी के मशवरा से कि हम फारस में, उस दौर में फारस कहलाता था, आजकल ईरान है, तो हमारे उस दौर में हम कह रहे थे हमारे पास फारस में जब कोई हमलावर होता है तो ये टेक्निक हम इस्तेमाल करते हैं बाज़ दफ़ा, क्या हम खंदक खो देते हैं तो दुश्मन जो है ना वो फिर हमारे इलाके में दाखिल नहीं हो पाता। तो ये सलमान फारसी थे, उन्होंने एक दफ़ा हज़रत सल्लम से अर्ज़ की, या रसूल सल्लम मेरी कौम के कुछ लोग हैं उनका डायलैक्ट जो है ना वो अरबी नहीं है,
तो उनके लिए अरबी पढ़ना, अनपढ़ लोग हैं उनके लिए अरबी को पढ़ना बड़ा मुश्किल है। तो आप मुझे इशारत फरमा दीजिए, मुझे हुक्म दे दीजिए, इजाज़त दे दीजिए कि मैं उनको फारसी में, नमाज के अंदर हमने किरत करनी होती है अलहमद शरीफ की, तो उनको नहीं आती है, वो नहीं पढ़ सकते, तो आप हमें इजाज़त दे दीजिए हम उसको फारसी में पढ़ लिया करें। तो रसूल सल्लम ने उनको इजाज़त दी कि आप इसको फारसी में पढ़ लिया करो, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारे मिसालें मशहूर हैं, वक्त की कमी किल्लत है, और आपको मैंने अभी बहुत सारे पढ़ाना भी है, कभी मौका मिला तो आपको बहुत बातें बताऊंगा। कुरान पाक के तराजम पहले हो चुके थे और किस किस अंदाज में ही हो गए, बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं सारी। तो हज़रत सल्लम ने हज़रत सलमान फारसी को भी इजाज़त दी कि तुम इसको अरबी में नमाज के अंदर पढ़ सकते हो, सॉरी फारसी में भी नमाज के अंदर पढ़ सकते हो, समझ आ रही बात की। तो कुरान पाक का जो फारसी तर्जमा आपने फरमाया लोगों को, कभी लोगों है उलमाए कराम, ये कौन सी बात है, कभी कुरान पाक को हम किसी और जुबान में नहीं समझे, कुरान पाक तो समझने की किताब है, पढ़ने की किताब नहीं है, इसको तो समझना है हमने, इसको अपनी इन अपनी जिंदगियों को इसके मुताबिक ढालना है। जब हमें पता नहीं सामने लिखा क्या हुआ था, हम कैसे इस पर अमल कर सकते हैं। तो सलमान फारसी आपने, हज़रत शाहबुल्ला ने फारसी कुरान मजीद का फारसी जुबान में तर्जमा किया, समझ आएगी बात की सारी। उसके बाद फिर दूसरी जो पॉइंट है हमारे पास वो ये है, इस्लामी उलूम की हर शाख, इस्लामी उलूम की शाखें कितनी है, इस्लामियात की कितनी शाखें हैं, आपकी किताब के जो इस्लामियात का जो चैप्टर है मुझे बताइए, मैंने आपके सामने भी लिखी है, चलो आपके एक सिलेबस का कितना कितनी चीज़ों का हिस्सा है, आपके सिलेबस का हिस्सा कितनी चीज़ें हैं, तफसीर भी है, हदीस भी है, फिक भी है, फिका भी हमने पढ़नी है, फिर तफसीर के अंदर भी आप अगर आप देखेंगे तो उसके अंदर भी आपको कुरान पाक के कुछ आयात दी गई हैं, वर्सेस ऑफ कुरान पाक और या सूरा कुछ दी गई हैं, उनका तर्जमा करना है आपने, ठीक है। फिर उसूल तफसीर है, तफसीर है, फिर हदीस का उलूम, हदीस में भी बहुत सारे उलूम है, आगे उसूल हदीस भी आ जाता है, उसूल, फिर आगे फिक है, उसूल फिक है, मतन फिक है, कवायद फिक है, इसकी भी आगे कितनी शाखें, फिर माशरती मसाइल और तसव्वुफ पर तकरीबन 50 किताबें लिखी हैं शाहबुल्ला मुहद्दिस-ए-दिल्ली ने, ठीक है। मुख्तलिफ उलूम पर आपने इस्लामियात के मुख्तलिफ, एक इलम को नहीं, मुख्तलिफ उलूम पर आपने 50 किताबें लिखी, बहुत बड़ा काम किया, बहुत अहम काम किया, एक शख्सियत से इतने ज़्यादा काम सरजद होने ये एक करामत से कम नहीं है। मैं आपको बताऊँ, एक शख्स है, मेरी मिसाल ही ले लें, मैं आपको इस्लामियात पढ़ाता हूँ, मेरे साथ पीएचडी ने मेरे साथ साथी हैं, दोस्त हैं, और भी कितनी यूनिवर्सिटियों में लोग पीएचडी कर रहे हैं, पीएचडी मतलब इलम की अलूम की एक इंतहा का नाम है, ठीक है, एक या आप कह लें कि अलूम के तजस्सुस की इब्तिदा है, और इलम की जो डिग्री के हवाले से इंतहा की आखिरी डिग्री जो है पोस्ट डॉक्टरेट से पहले की, वो पीएचडी ही है। मैंने ये देखा है, और आप ही अपने आस पास देखें कि इस्लामियात के किसी एक पहलू पर हम पीएचडी करते हैं, तफसीर को ही ले लें, तफसीर के अंदर भी लोग सिर्फ उलूम तो तफसीर के अंदर दो तरह के तफसीर होती है, तफसीर बिर राय, तफसीर बिर राय होती है, और एक तफसीर बिल मासूर होती है, मासूर मीम अलिफ मा से वा सो रे, तफसीर बल मंसूर मासूर, तफसीर बिर राय, ठीक है, दो तरह की तफसीर होती है दोनों। अब कुछ तो लोग तफसीर बल मसूर को लेते हैं, तफसीर बल राय को लेते ही नहीं है। अब तफसीर बल मसूर के अंदर भी कुछ तफसीर अरबी में लिखी गई, कुछ तफसीर दूसरी जबानों में लिखी गई। अब कुछ लोग अरबी की तफसीर लेंगे तफसीर बल मसूर की, दूसरी जबानों को छोड़ देंगे। अब कुछ तफसीर अरबी की इब्तिदा के ज़माने में लोगों ने की, कुछ उसके बाद के लोगों ने, ज़माने के 4-5 सदियों के बाद के लोगों ने की, कुछ तफासीर बरेसगीर के अंदर की गई, कुछ ईरान के अंदर की गई तफासीर, तफसीर बल मसूर की बात हो रही है, इन अरबी की तफसीर बल मसूर, लोग कुछ ने ऐसा किया, उन्होंने सिर्फ जो बरेसगीर के अंदर थी उसमें से किसी एक का ले लिया, बाकी सारी जितनी पहले भी हो चुकी थी या बाद में भी होने जो चल रही थी उस दौर में भी दूसरे ममालिक में उनको छोड़ दिया, बरेसगीर के
میں کو سلیکٹ کریں، میں برصغیر کے اندر جو تفصیلی کام ہوا ہے اس کو لے لیا۔ اب اس کے اندر بھی کچھ لوگوں نے یہ کیا کہ برصغیر کے اندر عربی زبان کی تفسیر بالمسور فلاں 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 انہوں لوگوں نے کی ہے۔ ہاں جی بالمسور یہی ہے، میں آپ کو لکھ دیتا ہوں۔ اچھا تفصیل بل رائے اور تفصیل بل محصور، یہ ہے دو تفصیل۔ اب اس میں سے بھی میں نے آپ کو آگے بھی کتنی میں تو آگے چلا گیا ہوں اس بات سے کہ تفصیل کسی نے تفصیل بل محصور ہی لی، صرف تفصیل بل رائے ہوتی ہے اور تفصیل بل محصور، میں آپ کو اس کی ڈیفینیشن بھی بتا دیتا ہوں۔ تفصیل بل محصور ہی ہوتی ہے کہ قرآن پاک کی تفسیر اس انداز میں کرنی کہ قرآن پاک کی جہاں پہ ڈیفینیشن کی ضرورت، ایکسپلینیشن کی ضرورت ہے، تو وہ قرآن کی دوسری آیات کا حوالہ دے کے اس کی الگ ایکسپلینیشن کر دی جائے۔ جس کے قرآن پاک کے اندر ہے نا کہ ہم نے آدم علیہ السلام کو کچھ کلمات سکھائے اور پھر ہم نے ان کی ان کو فتح بال ہے اور توبہ کے لیے ہم نے اس کو کچھ کلمات سکھایا آدم علیہ السلام کو، ٹھیک ہے، کلمات تو سکھا دیے۔ اب کون سے کلمات سکھائے یہ آگے ان آیات میں ذکر نہیں ہے، کسی اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے کہا اے آدم یہ آیات پڑھی ہے، تو انہوں نے یہ آیات پڑھی، یہ دعا پڑھی، تو ہم نے ان کی مغفرت، ان کی دعا قبول کر لی، ٹھیک ہے۔ مطلب قرآن کی تفسیر کو، قرآن پاک کی ایکسپلینیشن، قرآن پاک کی تفسیر قرآن ہی سے کرنا یا حدیث سے کرنا، ان سے باہر نہیں جانا، اپنی رائے یا اپنی طرف سے الفاظ شامل نہیں کرنا، یہ تفصیل بل معصور ہے۔ اور تفصیل پر رائے یہ ہے کہ تفسیر کو جب کر رہے ہو تو اپنی بھی رائے، اپنا عقل بھی ساتھ شامل کر لینا کہ میرے عقل کے مطابق اس کی یہ تفسیر بنتی ہے اس آیت کی، وہ تفسیر پر رائے ہے۔ تفسیر بل معصور میں عقل کو کوئی نہیں، آپ نے تفسیر بل معصور کرنی ہے کس ہر آیت کی، آپ نے اگر کوئی حوالہ دینا تو اس کے لیے کوئی اور آیت ڈھونڈنی پڑے گی جو اس کی تفسیر کے ساتھ ہو، یا کوئی حدیث کا حوالہ دینا پڑے گا تفسیر کو واضح کرنے کے لیے، آیت کو واضح کرنے کے لیے، وہ تفصیل بل معصور۔ اچھا تفصیل بل معصور میں نے آپ کو بتا دیا کہ کچھ عربی میں لکھی گئی اور کچھ دوسری زبانوں میں، تو کچھ لوگوں نے جو پی ایچ ڈی رکھتا کے لوگ ہیں انہوں نے صرف عربی کو لیا، اور عربی میں بھی کچھ لوگوں نے یہ کیا کہ ہم برصغیر کے اندر جتنے لوگوں نے کیا ہے ہم ان کو لیں گے۔ اس میں سے بھی کچھ لوگوں نے یہ کیا، کبھی ہم سلیکشن جب ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ میں برصغیر کے جو اس مکتب فکر کے لوگ ہیں، کچھ مکتب فکر کے لوگ ہیں، کچھ اس مکتب فکر کے لوگ ہیں، میں صرف اس بارے والے مکتب فکر کے لوگوں کو لوں گا جنہوں نے تفسیر بل معصور عربی میں برصغیر کے اندر رہ کے کی ہے۔ اب اس میں سے بھی یہ پانچ افراد ہیں، ان میں سے میں ایک ہی لے لوں گا تفسیر یا دو کی میں تفسیر لوں گا، اس کے لوگ اوپر لوگوں نے پی ایچ ڈی کی ہے، مطلب کتنی چانٹ کر ایک شخصیت پر آ کے انہوں نے یہ صرف ایک تفسیر کے اوپر پی ایچ ڈی کر لی، پی ایچ ڈی اس لیول تک چلے گئے، اور باقی حدیث کو بھی چھوڑ دیا، فقہ کو بھی چھوڑ دیا، بلکہ تفسیر کے بھی کتنے پہلوؤں کو چھوڑ دیا، پرانی تفسیر کو بھی چھوڑ دیا، دوسرے ممالک میں آنے والی تفسیر کو بھی چھوڑ دیا، برصغیر کے اندر آنے والی ساری تفسیر کو چھوڑ کر ایک تفسیر کو لے کر اس کے اوپر پی ایچ ڈی کر لی ہے، ٹھیک ہے۔ تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا کیا دماغ ہوگا، آپ رحمۃ اللہ علیہ کا کیا، آپ کا وجدان ہوگا کیا، آپ کی کیفیت ہوگی علم کی، کیا آپ نے تفسیر پر بھی کام کیا، آپ نے حدیث پر بھی کام کیا، آپ نے فقہ کے اوپر بھی کام کیا، آپ نے معاشرتی مسائل کو بھی دیکھا، اس کے اوپر بھی آپ نے کتابیں لکھی، ان کو نومینیٹ کیا، ان کو اسلامی حل کر کے بتایا کہ اسلام میں اس کا یہ حل ہے، ایسا کرنا چاہیے، پھر تصوف کے اوپر بھی جو ایک بہت خود ایک بہت بڑا چیپٹر ہے، بہت بڑا ایک سبجیکٹ ہے تصوف، اس کے اوپر بھی آپ نے لکھا، کتابیں لکھی، ٹھیک ہے۔ تو شاہ ولی محدث دہلوی کی خدمات آپ کو میں نے باور کروانی تھی، ایک عام شخصیت نہیں تھی، ایک بہت بڑی عالم شخصیت تھی، ٹھیک ہے۔ قرآن پاک کا ترجمہ لکھنا بھی بڑا مشکل کام ہے، یہ کون سا کوئی چند دنوں کا چند مہینوں کا کام ہے، کئی سال لگتے ہیں قرآن پاک کا عربی میں، اس کو دیٹ از فارسی کے اندر بھی مطلب ایسا ترجمہ کرنا کہ مطلب جو عربی میں ہے وہی مطلب فارسی کے اندر بھی آ جائے، ٹھیک ہے۔
मैं आपको बताता चलो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताऊं आपको कि ना बताऊं, बताएं आपको अगर मेरी आवाज आ रही है तो। तर्जमा के हवाले से, तफसीर के हवाले से, मुझे लगता है आपको आवाज ही नहीं आ रही जी। रोशना मैं आपको बताता हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट, बड़ी ही मजेदार बात है। आप सोचते रहेंगे सोचते रहेंगे सोचते रहेंगे, आप उस तक पहुंच, उसकी हकीकत तक पहुंच ही नहीं सकते। मैं आपको जो बात बताने लगा हूँ शायद मैंने आपको क्लास में कभी बताई हो, बात ये है कि शायद बड़े सगीर के अंदर ही या बाद में एक शख्स ने एक काम की, एक तफसीर लिखी। अच्छा जी, एक तफसीर लिखी कुरान पाक की, और मेरे मैं एक दफ़ा गया, ये दादा साहब का आपने नाम सुना होगा, उनके दादा साहब दरबार, उसके नीचे की मदरसा जामिया है, वहाँ पे जामिया, वहाँ के जो मदरस हैं मेरे बहुत अच्छे दोस्त, बल्कि मेरे क्लास फेलो ही हैं वो। तो वाले साहब के साथ एक काम था, मैं उस सिलसिले में उस तरफ गया, तो उनसे मुलाकात के लिए मैं गया, तो वो अभी वहाँ पे वो मतलब पढ़ रहे थे, वो भी PhD अब कर रहे हैं किसी और यूनिवर्सिटी से, MPhil में हम दोनों इकट्ठे थे, MPhil हमने दोनों ने किया है, और PhD में अब वो किसी और यूनिवर्सिटी में चले गए, मैं किसी और यूनिवर्सिटी में चला गया। उनके सामने एक तफसीर पढ़ी थी, उन्होंने मुझे दिखाई, कहते मुनव्वर साहब ये देखिए मेरे पास ये एक तफसीर है। मैंने उस तफसीर को देखा, कुरान पाक की तफसीर एक शख्स ने की है, ऐसी तफसीर की है कि उसने बगैर नकात के लफ्ज़ इस्तेमाल किए, पूरी तफसीर कुरान, इतना जिल्द है पूरी तफसीर की, इतनी मोटी जिल्द है पूरी तफसीर की, इतना मोटा कुरान पाक के बड़ी बड़ी के लफ्ज़ लिखे हुए हैं, और बगैर नकात अल्फाज के उसने तफसीर की है, कोई भी लफ्ज़ नुक्ते वाला उसने उसमें शामिल नहीं किया। कैसी हैरत की बात है, और मैंने कुछ दो तीन पेजेस में हैरान हो गया देखे, कभी ऐसे ऐसे लोग भी मौजूद हैं। ज़बानों पे तर्जमा करना तो और बात है, फारसी में कर लिया, इंग्लिश में कर लिया, उर्दू में कर दिया, मतलब उस शख्स ने तर्जमा भी उर्दू में है, उर्दू में तर्जमा किया है उसने, और ऐसे ऐसे वर्ड इस्तेमाल किए हैं कि जो नुक्तों के बगैर है। बड़े बड़े काम हुए हैं, अजीम काम हुए हैं बच्चों, आपको मैं तैयार करने की कोशिश करता हूँ, आप अजीम काम करें दुनिया के अंदर। आप नर्सिंग में जा रहे हैं, नर्सिंग में आप ऐसे ऐसे अजीम कारनामे, जब आपको आपकी प्रिपरेशन अच्छी होगी, आपकी तरबियत अच्छी होगी, आप बड़े बड़े अजीम काम करेंगे, जब आपको काम की अजमत का अंदाज़ा होगा, काम की अजमत का पता होगा। ठीक है, आपने अभी दुनिया में देखा ही क्या है, उठे माँ ने खाना बना दिया तो खा लिया, नहीं खाना बनाया तो बैठे, ठीक है, किसी ने हिलाया तो हिल गए, ना हिलाया तो कह दिया, किसी ने काम तो दिल किया तो कर लिया, नहीं किया तो बैठे हैं। लोगों ने जनाब अपनी जिंदगी है, अपने मकसद, हमने मर जाना, यहाँ पे नहीं रहना, चाहते एक दिन की जिंदगी है, दोबारा नहीं आना यहाँ पे, जो काम करके जाना है डट जाए, अपना मकसद, जिनके मकसद जिंदा होते हैं उनकी रूहें जिंदा होती हैं। ठीक है, तो शाहवली मोदस देलवी ने बहुत सारे काम किए, मैंने आपको मजीद भी एक चीज में बता दिया कि लोगों ने ऐसे ऐसे काम भी किए हैं, और भी बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं मेरे पास आपको बताने के लिए। अल्लाह ताला ने मतलब जितना मुझे उलमाए कराम की सोहबत में बिठाया, सूफिया कराम की सोहबत में भी बिठाया, तसव्वुफ में भी, और मेरा तसव्वुफ में आर्टिकल भी है एक गवर्नमेंट कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी, वहाँ पर प्रेजेंट भी किया था मैंने, मुझे बताया उन्होंने, एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने ईरान और ये कश्मीर जो है मकबूजा कश्मीर का इलाका, नहीं श्रीनगर, वहाँ से भी और कुछ ताजिकिस्तान वगैरह से भी लोग आए हुए थे, मुझे बुलाया, मैंने भी एक आर्टिकल तसव्वुफ का वहाँ पे पेश किया, और उसको बड़ा पसंद किया गया अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अपने आप को, आप लोगों ने अब इनकी ज़िंदगियों को देखें, इनको याद करें, मुजद्दद अलफ़सानी रहमतुल्लाह की एक एक पॉइंट आपको याद होना चाहिए जब आप वापस क्लास में आएंगे, और इनके भी एक एक पॉइंट आपको याद होना चाहिए। ठीक है, कुरान मजीद का फारसी में ज़बान में तर्जुमा किया, उसके अलावा फिर दीगर आलूम जितने भी थे, तफसीर, हदीस, फिक्र, ठीक है, सब के ऊपर, और माशरती मसाले तस्वर पर आपने तकरीबन 50 किताबें लिखी। फिर माशरती बुराइयों पर अच्छा आगे चलते हैं जी, माशरती बुराइयों पर तनकीद मुसलमानों की रहनमाई,
معاشرتی برائیوں پر تنقید، یہ دیکھیے یہ بھی براہ امکام ہے، معاشرتی برائیاں آج بھی وہی ہیں، آج بھی چل رہی ہیں، آج بھی زندہ ہیں، اور دیکھیے ہم بھی زندہ ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے، ہم بولتے ہی نہیں ہیں، کہا گیا ہمیں تو حکم ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے لیڈر نے، چیف لیڈر نے ہمیں بتایا ہے کہ بھائی جہاں بھی برائی کو دیکھو اپنے ہاتھ سے اس کو ختم کر دو، اگر نہیں کر سکتے تو زبان سے اس کو کوشش کرو ختم کرو، اگر نہیں کر سکتے تو دل میں برا جانا، کم از کم اتنا تو ہونا، برائی کا حصہ تو نہ بنو، آپ کے سامنے برائی ہو رہی ہے، آپ نے شام علی مدد سلم نے کیا کیا، اپنی پوری قوت استعمال کی، ان پر پوری تنقید کی، آپ نے برائیوں پر تنقید کی اور مسلمانوں کی رہنمائی کی، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، آگے چلتے ہیں۔ اسلام کے فکری، اخلاقی، شرعی اور تمدنی نظام کو مربوط انداز میں پیش کیا۔ جو نظام اسلام نے دیا تھا، جو فکر کا نظام اسلام نے دیا تھا کہ افلا تتدبرون، تم فکر کیوں نہیں کرتے، تم تدبر کیوں نہیں کرتے، غور و فکر کیوں نہیں کرتے، جو نظام اسلام نے دیا، جو اخلاقیات اسلام نے بتائیں، آپ کے اخلاق ایسے ہونے چاہیے مسلمانوں، آپ کے اخلاق ایسے ہونے چاہیے، جھوٹ آپ کے اندر نہیں ہونا چاہیے، بغض دوسرے انسانوں کے بارے میں آپ کے اندر نہیں ہونا چاہیے، آپ کو مسکرا کر بات کرنی چاہیے، یہ سارے اخلاقی اقدار جو اسلام نے بتائے، وہ فکر ٹھیک کی مسلمانوں کی، اخلاقیات اور پھر شرعی، شریعت جس کو کہا جاتا ہے، عبادات، ان کو بہتر کیا اور تمدنی نظام کو مربوط انداز میں پیش کیا۔ تمدنی نظام کے جو معاشرتی نظام ہے، آپ نے اس کو مضبوط انداز میں مربوط انداز، اب بات آ جاتی ہے کہ تمدنی نظام کیا ہے، کاش آپ بچوں کو، کاش آپ بچوں کو سورہ حجرات یاد ہوتی، سورہ حجرات کو تمدنی خصائص جو قرآن میں بتائے گئے ہیں وہ آپ کو یاد ہوتے، جو میں نے 8-10 7-8 پوائنٹ آپ کو بتائے ہیں سورہ حجرات کے، میں آپ کو ایک سلائڈ کے اوپر میں نے وہ سورت کے آخری جو ورڈز تھے، ساسو ولا تجسسو ولا تنابزو بالالقاب، ٹھیک ہے، تجسس نہ کرو دوسروں کی عیب جوئی کی نہ کرو، یہ ساری باتیں، یہ سارے نظام، یہ تمدنی نظام ہے، اس کو مربوط انداز میں پیش کیا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے، لوگوں کی فکر، اخلاقیات کو بہتر کیا، ہاں جی ہاں جی، بغض کا مطلب کینہ رکھ، کسی کے خلاف اپنے اندر تعصب رکھنا، کسی کی ناپسندیدگی کو اپنے دل میں جگہ دینا، پسند نہیں کرتا میں اس کو، ایسے کی تیسی کر دوں گا، غصہ رکھنا، ٹھیک ہے، نفرت، بغض، کینہ، یہ ساری باتیں ہیں۔ اچھا جی، سمجھ آ گئی اس پوائنٹ کی کہ نہیں آئی؟ اسلام کے فکری، اخلاقی، شرعی اور تمدنی نظام کو مربوط انداز میں پیش کیا، سمجھ آ گئی ہے؟ اچھا جی، مسلمانوں کے مختلف مکتب ہائے فکر کے درمیان اعتدال اور توازن پیدا کیا، اگلا پوائنٹ ہے ہمارا، مسلمانوں کے مختلف مکتب ہائے فکر کے درمیان اعتدال اور توازن پیدا کیا۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے دور میں مختلف مکتبہ فکر کے لوگ موجود تھے، کچھ کا رجحان تصوف کی طرف تھا، کچھ دین اور دنیا کی تعلیمات کو لیے ہوئے تھے، کچھ کا دھیان صرف دینی تعلیمات کی طرف تھا،
आपने हर मकबे फिक्र के लोगों को के दरमियान, मुसलमानों के हर फिक्र के लोगों के दरमियान इत्तेदाल और तवाज़ुन पेश कर दिया। ठीक है, अब मैं आपको मिसाल ये देता हूँ कि हमारे दौर में भी सुन्नी हैं, वहाबी हैं, देवबंदी हैं, सलफी हैं, जमाती हैं, ये जमात पे जो जाते हैं लोग, शाफ़ई हैं, मालिकी हैं, शिया हैं, ये हर मकतबे फिकर के लोग उस दौर में भी, शिया लोग भी थे उस दौर में भी थे। ठीक है, और डिफरेंट ने आपको जो मकातब आपको गिना दी है, शाफ़ई भी थे। आपने मतलब आज के दौर में मैं अगर कोई शख्स कोशिश करे इन दोनों सबको मिलाकर एक प्लेटफार्म पे लाकर जमा कर देना है, इनके दरमियान इनके जो अहकामात हैं इनको एक प्लेटफार्म पे सबको जमा कर, तत्बीक करने को हम तत्बीक कहते हैं अपने अल्फाज में, तत्बीक कर लेना, बहुत मुश्किल काम है। हम इकट्ठा कर सकते हैं शिया सुन्नी को वहाबी को एक जगह के ऊपर, नहीं कर सकते। बड़ी कोशिशें की जा रही हैं, आपको ये इस हद तक एक दूसरे के खिलाफ कीना और बोगज़ हो चुका हुआ है, गालियाँ देते हैं मेंबरों को बैठकर, एक दूसरे को, एक दूसरे के शयोख को गालियाँ देते हैं, बुरा भला कहते हैं। खुद भी पता है उनको कि हमारे अंदर भी बहुत सारे ऐसी बातें हैं जो इस्लाम में नहीं है, पता है लोगों को, लेकिन फिर भी वो सिर्फ अपना सिक्का जमाने के लिए, उसको कायम रखने के लिए ये डटे हुए हैं लोग सारे। इनको जमा कर लेना बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन शाह वली अल्लाह मौद्दत दिलवी की खिदमत इस्लाम के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट, बहुत अहम है, अहमियत रखती है। आपने मुख्तलिफ मकतबाई फिक्र के दरमियान इत्तेदाल तवाज़ुन पैदा किया था आपने। ठीक है, उनकी फिक्रों को आपने लिया, हर एक की फिक्र को लिया और उसका एक हल पेश किया। ठीक है, ये आपने इन सब मकतबाई फिक्र के लोगों के दरमियान इत्तेदाल और तवाज़ुन पेश कर दिया। समझ आ गई इस बात की भी, आगे चले। तसव्वुफ में गैर शरई अफकार और अमाल का मुहासिबा किया। तसव्वुफ में कुछ अजमी असरात आ गए थे। अजमी कहते हैं जो अरब के अलावा से, अरब अरबी होता है और गैर अरब अजमी कहा जाता है। कुछ अजमी असरात, क्योंकि बरसगीर अरब से बाहर है तो ये अजम कहलाता है, मुकामी कुछ असरात जो मैंने आपको बताया, जिसकी निशानदेही मजद्दद अलफसानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी की थी, उन असरात को जो गैर शरई थे, अफकार और अमाल दोनों, फिक्रें भी गैर शरई और अमाल भी, इनका मुहासबा किया आपने, इनका एहतसाब किया जो तसव्वुफ में शामिल किए जा चुके थे, गैर शरई अमाल और अफकार भी, फिक्र भी जो गैर शरई शरीयत के अलावा भी जो सोच थी उसमें असरा, गैर शरई अफकार और अमाल का आपने मुहासबा फरमाया, मुहासबा किया इनको, तसव्वुफ को साफ किया इनसे, गैर शरई अफकार और अमाल का मुहासबा करके। ठीक है, फिर आगे चलते हैं जी। कुरान फाहमी पर जोर दिया आप रहमतुल्लाह का, बहुत एक अहम काम आप रहमतुल्लाह फरमाते थे कि भी लोगों कुरान की तरफ आओ, कुरान क्या कहता है। आज भी ये देखें, आज के दौर में भी मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ बच्चों, आज के दौर में भी ज़रूरत है एक और शाह वलीउल्लाह की, कि जो इन तमाम मकतबाए फिक्र के लोगों को इकट्ठा कर, इनके इनके अमाल को, इन सबको लेकर इनमें एतदाल पैदा कर दे, सारे एक लेवल पे आ जाएं अपनी सोचों को लेकर, एक कुरान पर इकट्ठी हो जाएं, बड़ा मुश्किल काम है आज के दौर। उस दौर में भी बड़ा मुश्किल हो चुका हुआ था, फिरका वारियत उस दौर में भी रोज पर थी, लेकिन आपने उनमें उनके दरमियान एतदाल पैदा किया। ठीक है, फिर और आपने फरमाया लोगों कुरान की तरफ आओ, कुरान क्या कहता है। आज भी मिंबरों के ऊपर आप ये देख लें कि कुरान की बात कम होती है और अपने अपने शयोख की बात ज़्यादा करते हैं, कि अहमद रज़ा खान बलेलवी रहमतुल्लाह, मानता हूँ मैं उनके बहुत अहम काम, बहुत ज़रूरी काम उन्होंने, बहुत अहम काम किए, शाह वली अल्लाह मौद्दत दिलवी ने ये काम किया, जो मकतबाए फिक्र का, जो बलेलवी मकतबाए फिक्र के लोग हैं वो अहमद शाह रज़ा रहमतुल्लाह अलैह ने ये काम किए हैं,
कुछ शाफी मसलक से वो अपने उलमा की बातें करते हैं मेम्बरों पर बैठ कर, ठीक है, देवबंदी अपने देवबंद के जो जमाती हैं वो मौलाना मदूदी वगैरह की बातें करते हैं सारे, कुरान की बात कम ही की जाती है, ठीक है। कुरान फहमी पर आपने, कुरान पढ़ने का नहीं, कुरान फहमी पर जोर दिया, क्योंकि कुरान को समझो आपने उस दौर में ये फरमाया था कि भाई कुरान को समझो कुरान क्या फरमाता है, ठीक है, समझ आ गई बात। कुरान फहमी का मतलब है कुरान की फहम हासिल करना, कुरान को समझ बूझ कुरान की हासिल करना, कुरान को समझना, सिर्फ पढ़ने के पर जोर नहीं दिया। मरवजा निज़ाम तालीम और नसाब तालीम पर तनकीद। अगला पॉइंट हमारा ये है जो उस दौर में मरवज था निज़ाम तालीम का, जो निज़ाम था, जो नसाब था, एक तो निज़ाम का तालीमी निज़ाम होता है, ठीक है, और एक नसाब होता है तालीम का। निज़ाम तालीम में आपको पता क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं, दो तरह के निज़ाम होते हैं आज के दौर में भी जो मशहूर हैं, एक तो जैसे आपकी क्लासेज होती हैं इस तरह से निज़ाम तालीम क्लास बाकायदा हो, और एक डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम के तहत भी निज़ाम तालीम होता है कि आप दूर पे बैठ, दूर बैठ के भी आप पढ़ सकते हैं। मुख्तलिफ निज़ाम तालीम है, फिर नर्सरी एक निज़ाम तालीम ऐसा है कि वो आपको प्रेप से शुरू करते हैं, प्रेप नर्सरी, नर्सरी प्रेप इस तरह से, फिर फर्स्ट इस तरह से, और कुछ निज़ाम तालीम वो फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं, और फिर दूसरी बात आ जाती है निसाब तालीम, तालीम का निसाब। अब नर्सरी के बच्चों को क्या पढ़ाना है, हमारे इर्द गिर्द ही देख लें मुख्तलिफ तरह के इंस्टीट्यूट्स हैं, प्राइमरी लेवल पे आप देख लें, कुछ का सिलेबस कुछ है, दूसरों का सिलेबस कुछ है, तीसरों का सिलेबस कुछ है, ठीक है, निसाब हर एक का निसाब सिलेबस डिफरेंट है। तो आपने जो निज़ाम तालीम जो था उस पर भी तनकीद की, जो निसाब तालीम है उस पर भी तनकीद की, आपने निज़ाम पर भी तनकीद की और निसाब पर सिलेबस पर भी तनकीद की, तहकीक और जस्तजू की बुनियाद डाली। आपने मज़ीद ये फरमाया कि तालीम में आपको बच्चों को जो पढ़ाया जा रहा है उसमें ऐसे सबक शामिल होने चाहिए जिसमें बच्चे की को तहकीक और जस्तजू की बुनियाद डाली जाए, मतलब तहकीक के कुछ पहलू उसके अंदर होने चाहिए, कुछ स्टोरीज पोएम्स वगैरह ही रटा देनी ये कोई तहकीक नहीं है, ठीक है। आपने निसाब तालीम में फरमाया कि ऐसे भी इसमें सब्जेक्ट होने चाहिए कि बच्चों को कुछ टॉपिक दे दिया जाए, रसूल सल्लम की ख़ानदानी ज़िंदगी के ऊपर कुछ लिख कर लेकर आएँ, कुछ ऐसी असाइनमेंट्स भी शामिल होनी चाहिए कि बच्चे का तहकीक और जस्तजू की तरफ भी रुझान हो, ठीक है। ये आपने शामिल मुद्दिलवी ने कारनामा आपका कि आपने उसको भी निशानदेही की कि निसाब तालीम पर जो है ना वो तवज्जो करनी चाहिए, उसको उस पर तनकीद की आपने फरमाया इसमें तब्दीली की ज़रूरत है, रिसर्च वर्क कह लें, रसाना कमल आपने बिल्कुल सही कहा, इंग्लिश में इसको रिसर्च वर्क कहते हैं। अच्छा, अगला पॉइंट है अहिया इस्लाम तहरीक का आगाज़ किया आपने। अहिया कहते हैं जिंदा करना, या हयो या कयूम, ये इसमें आज़म है, इसका जिक्र भी किया जाता है, या हयो या कयूम, हय का मतलब होता है जिंदा, तो अहिया भी हय से है, अहिया इस्लाम के इस्लामी इकदार को, इस्लामी निज़ाम को जिंदा करना, इस्लामियात को जिंदा करना। आपने इस तहरीक का आगाज़ किया, इस्लामी हिंदुओं के मुकाबला में आपने अहिया इस्लाम को की तहरीक का आगाज़ किया, ठीक है, कि हमें प्योर जो इस्लामी जो इकदार हैं हमने उनको अपनाना है, तो आपने अहिया इस्लाम तहरीक का आगाज़ किया हिंदुओं के मुकाबले में। चले जी, अगला पॉइंट, मुसलमानों के अलहदा तशख्स के क़याम पर जोर दिया। वही बात है जो मुहदस जो हज़रत मुजद्दद अलफ़सानी रहमतुल्लाह ने की थी कि मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान जो खलीज थी वो फ़र्क वाजिया किया आपने कि इन दोनों के में खलीज हैं, दोनों के अकायद में, दोनों के रहन सहन में, रस्म व रवाज में बहुत फ़र्क है। तो शाह वली मुद्दस अलमी ने भी इसी तरफ इशारा किया कि मुसलमानों के एक अलग तशख़्स है आपका, इसके क़याम पर जोर दिया कि मुसलमानों का अपना तशख़्स अलग, ठीक है। अगला पॉइंट हमारा गैर इस्लामी माशरती
रस्म रवाज से आगाह किया। गैर इस्लामी जहाँ पे सिर्फ बातें तसव्वुफ में गैर शरी अफकार और अमाल का मुहासबा किया। यहाँ ऊपर देखते हैं कि इस्लाम के फिक्री अखलाकी शरई उतमदनी निज़ाम को मरबूत अंदाज में पेश किया। ये पॉइंट तसव्वुफ वाला और एक ये पॉइंट आखिरी इस गैर इस्लामी मुआशरती रस्म रवाज से आगाह किया कि मुसलमानों में जो गैर इस्लामी मुआशरती जहाँ वली अल्लाह मदरसा सलमी ने जैसे कि इंसान के मरने के बाद ये एक रस्म बन गई थी कि कुल खाने की जाए, कुलों का अहतमाम किया जाए, ऐसे रस्म और रवाज जो इस्लाम का हिस्सा नहीं थे आपने फरमाया कि आपने उन रस्म और रवाज से आगाह किया जो गैर इस्लामी गैर शरई है, उनको छोड़ने की तलकीन की कि ये कुल का और ये सातवां और ये चालीसवां इस आप इसके खिलाफ थे। शाह वली मुहद्दस देलवी सच्ची बात है, ये लोग शाह वली मुहद्दस देलवी जिस अंदाज में यहाँ पे लोग मनाते थे इन दिनों को, कुल्लों को, साते को, चालीसवें को, एक प्रॉपर रस्म के तौर पर आप इसके खिलाफ थे। हाँ, मगर इसके खिलाफ नहीं थे कि सबरे मिलकर बैठकर उस मरने वाले की या मरने वाली की रूह के साले सवाब के लिए मिलकर इज्तिमाई दुआ करें, इसके खिलाफ नहीं थे। जो रस्म बन चुकी थी आज भी दौर में अगर हम देखते हैं हमारे आस पास जो चालीसवें में जो इकट्ठे जो साते पे इकट्ठे होते हैं कितना उसको याद करते हैं, उसकी मकफत के कितने इकट्ठे होकर दुआएं करते हैं, बल्कि आपस की बातें और रिश्ते हो रहे होते हैं वहाँ, फिर आपस के ही कोई और नाराज़गियाँ शुरू हो जाती हैं, ठीक है, और फिर कहीं किसी ने बात की होती है तो वहाँ पे सारा उनके सामने उसको जहरीले खवार भी किया जाता है, रसवा भी किया जाता है, ठीक है। ये एक रस्म बन चुकी है, अगर कोई नहीं करता है इस तरह के प्रोग्राम ही मैं कहूँगा ये, खाने का भी बड़ा अहतमाम होता है कि भाई हम स्वीट डिश भी बनाएंगे, ये भी करेंगे, वो भी करेंगे, और खाना भी इस तरह से कहीं भी ऐसी बात नहीं होती कि उसकी मगफरत के लिए कोई हम दुआ भी करेंगे कि नहीं। जी बिल्कुल सना कबल ऐसे ही है, कोई उसकी मगफरत की दुआ नहीं करता। तो ये एक गैर इस्लामी मुआशरती रस्म और रवाज है हमारे पास, इसे आगाह किया शाह वली अल्लाह मदरसा सलमी ने जो 1703 में जो पैदा हुए थे, वो 1700 के आखिर में विसाल भी 1763 में आपका वफात भी 1763 में, मतलब 18वीं सदी के निसफ में, पहले निसफ में आप लोगों को फरमा रहे हैं आज से कुछ 200 साल पहले लोगों को बता दिया था कि भाई हम जिस तरफ जा रहे हैं ये रस्म रवाज ठीक नहीं है, इनको छोड़ने की तलकीन की, आप मिलकर बैठ कर उसके लिए इज्तिमाई दुआ करें, बल्कि आजकल तो पूरे प्रॉपर कार्ड छपते हैं, दावतनामे दिए जाते हैं, फलां कहाँ जनाब चालीसवा है और शिरक फरमा कर सवाब है दारायन हासिल करें, कौन सा दारायन का सवाब है, एक दर का सवाब हम हासिल नहीं करते, फिर दारायन का सवाब हासिल करें, दारायन दो घरों को कहा जाता है, दोनों दुनिया और आखिर दोनों का सवाब हासिल करें शामिल होकर, गीबत करें, गीबत सुने और ये सवाब हासिल करेंगे, हो ही नहीं सकता। हमारी तहरीक वो ख़त्म होगी दोनों, शाह वली अल्लाह मुहद्दिस देहलवी की भी और मुजद्दद अलफ़सानी की भी, ये मिली और इस्लाही तहरीकें थी, पेपर में आ भी सकती हैं, आ भी जाती हैं। अब हम लेंगे 6 मिनट का वक्फा आप लोगों के लिए, आप थोड़ा सा फ्रेश हो जाए, फिर ये बड़ी आसान तरीक है, आप मैट्रिक से पढ़ते आ रहे हैं, इस पर हम ज़्यादा वक्त नहीं देंगे, चंद एक बातें इस हवाले से मैं आपको करूँगा, फिर ये भी हम आज ख़त्म करते हैं। 6 मिनट का वक्फा है, 12:15 पर हम वापस होंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। जो यहाँ पर रहना चाहे, कोई सवाल पूछना चाहे पूछ सकता है।
ये निमरा बच्चा आपने पूछा है कुत्ते का जिक्र किया, आपको मेरी आवाज आ रही है? निमरा आपको मेरी आवाज आ रही है? ठीक है, सुने, कोई और भी सुनना चाहता वो भी सुन ले, अगर आपके घर में कोई सुनना चाहता तो वो भी साथ बैठाएं। कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने कुछ जानवरों का जिक्र किया है, कुछ हशरात का भी जिक्र किया है। हशरात में जैसे कि चूटी का जिक्र किया है और शहद की मक्खी का जिक्र किया है। और कुत्ते का जिक्र भी किया। अल्लाह ताला ने इन चीज़ों का जिक्र करने का अल्लाह ताला का मकसद था कुछ, आप उसकी उन आयात को देखें और उसके आसपास महल्ले बकू जो पस मंजर में जितनी आयात हैं आगे और पीछे उनका भी अगर आप तजिया करें गौर पता चलेगा कि मक्खी का जिक्र इसलिए किया है कि एक मिनट सर बच्चे मैं लाते ये अल्लाह ताला शहद की मक्खी का जिक्र करके ये इंसान को नसीहत देना चाह रहा है, इंसान को गौर फिक्र की दावा देना चाह रहा है कि देखो कई सौ कई हजारों फूलों से रस चूस चूस कर मक्खी आती है, कई हजारों फूलों की सैर कर कर मेहनत इतना करके आती है मक्खी और एक जगह पे आके थोड़ा सा शहद डाल बना के रखती है। इंसान की मिसाल अल्लाह ने फिर ये इंसान को ये बावर कराना चाह रहा है कि इंसान तो इतनी मेहनत कर के सौ फूलों के साथ ताल्लुक तुम्हारा होगा तो फिर जाके अच्छे लोगों के साथ तुम्हारी सोबत होगी, हजारों लोगों के साथ उठना बैठना, इतने हजारों लोगों के साथ खुशबूएं तब तुम लेगा, लेने के बाद जब तू जगह पे क्याम करेगा तो थोड़ा सा शहद थोड़ा सा मिठास जो है वो तुम लोगों को में बांट सकोगे, दुनिया को सेहत बख्श सकोगे, दे सकोगे, सेहत अफजा बन सकोगे लोगों के लिए। ठीक है, मुख्तलिफ अल्लाह ताला ने जो बयान किए हैं उसके अंदर चुनटी का जिक्र भी है। अल्लाह ताला फरमाना चाह रहा है कि मुसलमान अलैहिस्सलाम की जब कौम वहां से गुजर रही होती जंग की तो लोगों के दरमियान चुनटी कहती है चुनटियों सरदार जो चुनटी की होती है, अल्लाह फरमाया सरदार चुनटी की थी, उसने कहा चुनटी सारी अपनी बिलों में वापस चले जाओ, तो पता नहीं सलमान की फौज आ रही है। तो अल्लाह ताला वहां पर भी चुनटी का जिक्र इस अंदाज में करता है कि चुनटी अनथक मेहनत करती हैं। आपने कभी चुनटी को तब्बुर किया है कि वो छोटी सी होती है और कितना बड़ा भार उससे अपने से ज्यादा उसने अपने ऊपर भार लिया होता है, वो जा रही होती है, कोई उधर जा रही है कोई उधर से आ रही होती है, पूरी मुनज्जम तरीके से एक लाइन में जा रही होती है एक लाइन में आ रही होती है। ठीक है, तो अल्लाह ताला वहां पे भी कुछ इंसान को सिखाना चाह रहा होता है। कुत्ते का जो जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक किया, कुत्ते का जिक्र अल्लाह ताला ने इस अंदाज में किया है कि अल्लाह के जो अल्लाह की जस्तजू की तरफ जो आते हैं, जो इल्म की तरफ आते हैं, जो सीखने की तरफ चलते हैं चल पड़ते हैं, तो कायनात उनके तरफ चल पड़ती है, कायनात भी उनके तरफ चल पड़ती है, फरिश्ते उनके आगे पढ़ अपने बिछाते हैं। ठीक है, ये सारी हदीसें हैं, हजूर सल्लम ने जो भी फरमाई अल्लाह तआला की तरफ से वही होती है जो हजूर सल्लम फरमाते थे। ये हाथियों का भी जिक्र है लेकिन उसका भी एक अंदाज है, अल्लाह तआला ने फरमाया कि मैंने उसको किस तरह नबूत है। अच्छा, अब हम कुत्ते की बात कर रहे हैं, मैंने आपको सिर्फ पसी मंजर बनाया था, अल्लाह ताला ने हर जानवर या हर इंसान का भी जो जिक्र किया है कोई ना कोई मकसद था उसके पीछे। कुत्ते का मकसद अल्लाह ताला का बयान करने का ये था कि इवन देख लो लोगों इतना नजस जानवर है, इतना नजस जानवर है, इतना नजस है कि जिस घर में हो वो घर में रहमत दाखिल नहीं होती है, तो लेकिन जब वो अच्छे बंदों के साथ हो जाता है जो अल्लाह की जस्तजू की तरफ लगे होते हैं, अल्लाह की तलाश की तरफ निकलते हैं के साथ निकलते हैं, अगर वो कुत्ता उनके साथ कुत्ता भी अगर उनके साथ हो जाए तो उसका जिक्र भी मैं कर देता हूँ कि इलम की इतनी फजीलत है, जस्तजू की इतनी फजीलत है। कुरान पाक के आपने ये सुनी होगी बात कि नहीं सुनी होगी
कि कुरान पाक का एक हरफ अगर पढ़े तो 10 नेकियां मिलती हैं। ठीक है, मैंने देखा है कि उलमा इकराम मौलवी जो है ना वो मस्जिदों में गला फाड़ फाड़ के स्पीकरों के अंदर अगर आप अलीफ लाम मीम 3 लफ्ज पढ़ते हैं, 3 हरफ पढ़ते हैं तो आपको 30 नेकियां मिल जाती हैं। तो लोगों कुरान पाक इतना ज्यादा पढ़ने पे, इतना पूरा सुपारा पढ़ने पे कितना ज्यादा स्वाब होगा, एक हरफ पे 10 नेकियां मिलती। मैं बच्चों ये कहता हूँ, आप इतनी नेकियों की तरफ ना जाएं, आप इससे ज्यादा नेकियों की तरफ जाएं। वो क्या है, वो भी हदीस से साबित है। हज़रत ने फरमाया कि जो शख्स समझ बूझ कर इबादत करता है, समझ बूझ कर तदब्बुर के साथ जो इबादत करता है या जस्तजू करता है, सीखता है, उसकी इबादत एक आबद की इबादत से 1000 दर्जे बेहतर है। मतलब आबद ने एक हरफ पढ़ा अलिफ, उसको 10 नेकियां मिल गई। फकीर ने, समझ बूझ कर पढ़ने वाले ने, तदब्बुर करने वाले ने जब अलिफ पढ़ा तो उसको 1000 नेकियां मिली हैं। कहाँ पे 10 नेकियां, कहीं 1000 से भी ज्यादा बल्कि। तो ये है, आपने वक्त देना होता है कुरान पाक को जितना भी देना होता है, या हदीस को पढ़ने का जो वक्त देना होता है, आपने देना तो होता ही है, लेकिन इस अंदाज में ना पढ़े कि हमें सवाब ही सिर्फ सवाब ही हासिल हो, या हम फलां की बख्शिश के लिए पढ़ रहे हैं, उसकी बख्शिश के लिए भी पढ़ें, लेकिन उसको तदब्बुर के साथ पढ़ें, तर्जमे के साथ भी पढ़ें, तो आपको कितने ज्यादा सवाब मिलेगा, 1000 से भी ज्यादा। कहाँ पे 1 कुरान पाक का सवाब मिल रहा है, कहाँ पे 10,000 कुरान पाक से भी ज्यादा सवाब आपको हासिल हो रहा है, उस मरने वाले को भी हासिल हो रहा है, फिर सारी उम्मत को भी उस सवाब बख्शा करें। समझ आई? तो कुत्ता एक नजर जानवर है, लेकिन जब वो अल्लाह की जस्तजू की तरफ आता है, अल्लाह के जस्तजू वाले बंदों के साथ उनकी गुलामी अख्तियार कर लेता है, उनके साथ हो जाता है, तो अल्लाह ताला उसका भी जिक्र कुरान पाक के अंदर शामिल कर देता है। समझ आ गई बात की निबरा की? और चूंटी के जिक्र से हमें मुनज़्ज़म होना सिखाया जाता है कि मुनज़्ज़म हो जाओ, देखो बच्चे आप एक क्या टाइम हुआ है, 12:19 हो गए, चले लेक्चर की तरफ आते हैं, बाकी बातें ये फिर हम क्लास में भी करेंगे, उम्मीद है हमारी क्लासें भी शुरू होने वाली हैं। मेरी तो ख्वाहिश है आप लोग सिर्फ इस्लामियात पढ़े ना, आप इस्लामियात के लिए तैयार हों अगर आप होना चाहें, नहीं तो मेरा काम है पहुंचा देना और मैं पहुंचा ही दूंगा, सही पहुंचाने की अपनी पूरी कोशिश करूंगा। आपको तैयार करने की जो ख्वाहिश है मेरी, शायद अल्लाह ताला पूरी कर दे। तहरीक अली गढ़, ये भी एक तहरीक थी मुसलमानों की, सर सैयद अहमद खान इसके बानी है तहरीक, आपने ये तहरीक शुरू की, अलीगढ़ इसका मरकज था, अलीगढ़ एक इलाका है हिंदुस्तान में, जैसे पाकिस्तान के अंदर लाहौर है, इस तरह हिंदुस्तान में अलीगढ़ है, अलीगढ़ में सर सैयद अहमद खान ने इस तहरीक का आगाज किया। आप 17 अक्टूबर 1817 को, ठीक है, मुजद्दद अलसानी 1564 में शाबी मुद्दस देलवी का पैदा हुए, बताइए ज़रा, शाह वली उल्ला मुहद्दस देलवी, मुहद्दस देलवी का पैदा होते हैं, अब आवाज ही नहीं निकलती किसी की, अब नहीं लिखा जा रहा, 1703 में पैदा हुए थे जी। नहीं मेरा शुक्रिया आपका, जल्दी बता दिया, सर सैयद अहमद खान 17 अक्टूबर 1817 को पैदा होते हैं ये, वो 1703 में थे, ये 1817 को दिल्ली में पैदा, वो भी दिल्ली में पैदा हुए थे, कौन, शाबिरुल्ला भी। अब देखो ये 21 फरवरी है निमरा, ये देखिएगा 21 फरवरी लिखा है कि 12 फरवरी, मुझे तो 12 लिखा नजर आ रहा है वैसे निमरा, जी सर सैयद अहमद खान की तहरीक के बारे में आज पढ़ेंगे, अभी
आप 17 अक्टूबर 1817 को दिल्ली में पैदा हो गए। इसमें मैंने एक बात लिखी है कि खुद एतमादी, सेल्फ कॉन्फिडेंस, इंग्लिश में कहते हैं सेल्फ कॉन्फिडेंस, और पेश बीनी, प्रिडिक्शन, परसेप्शंस एंड प्रिडिक्शंस, सेल्फ कॉन्फिडेंस एंड प्रिडिक्शंस पता चल जाए पहले, पेश बीनी या परसेप्शंस। क्यादत की दो बड़ी सलाहियतें होती हैं, ये दो बड़ी क्यादत की सलाहियतें हैं। आज फिर इख्तलाफ है डेट में, आप आज फिर डेट को छोड़ दें, कोई बात नहीं। मैंने 12 लिखा, आपको 21 पढ़ा जा रहा है, तो इख्तलाफ तो बनेगा। इन इख्तलाफात की कहीं भी कोई अहमियत नहीं होती, इतने से इख्तलाफात की आप महीने को ही ले लें, चले बात खत्म करें। सर सैयद अहमद खान भी 18 अक्टूबर 1817 को दिल्ली में पैदा हुए। मैंने आपको ये बात बताना ये चाह रहा हूँ कि खुद एतमादी, पेश भी नहीं, क्यादत की दो बड़ी सलाहियतें होती हैं। यही बात आप मजद रफ्सानी रहमतुल्लाह अलैह के तनाजुर में भी ले सकते हैं, जब आप उनको पेश करें सवालनामे के अंदर, सवालनामे के जवाब में। खुद एतमादी उनके अंदर भी थी, मजद रफ्सानी के भी, शाह विल मस्जिद दिल्ली के अंदर भी सेल्फ कॉन्फिडेंस था कि जो मैं लिखूंगा कुरान पाक का तर्जमा लिखूंगा, या मैं मुख्तलिफ लोगों के ऊपर जब कलम उठाऊँगा, इतना एतमाद था कि मैं सही लिखूँगा। ठीक है, खुद एतमादी होनी चाहिए। और पेश बीनी ये है कि अच्छा, खुद एतमादी का जो मज़ाहिर हम मुजद्दद अफसानी रहमतुल्लाह अलैह की तहरीक में देखते हैं कि आपको एतमाद था कि मैं अगर उमरा सल्तनत को या बादशाह के खिलाफ जा रहा हूँ या जागीर के खिलाफ जा रहा हूँ, उनके अकायद जो उन्होंने इस्लाम के अंदर शामिल कर दिए हैं, पूरा कॉन्फिडेंस था कि अगर मैं उनको बताऊँगा, उनको पता था कि अगर हालात ऐसे भी हो सकते हैं कि वो मुझे गद्दार करार देकर सजाए मौत भी दे सकते हैं, लेकिन आपके अंदर इतनी खुद एतमाद थी, सेल्फ कॉन्फिडेंस था कि भाई मैं उनको इस अंदाज में बताऊंगा, उनको वाजे करके बताऊंगा कि ये इस्लाम कैसा नहीं, इस्लाम इस तरह से है, इस्लाम ऐसा क्या फरमाता है, इस्लाम ने तो ये फरमाया, कुरान तो ये फरमाता है, आप उसके गेज से आ रहे हैं, ये तो शिरक है, ये होना ही नहीं चाहिए इस्लाम के अंदर, इसको शामिल होना ही। पूरे एतमाद के साथ आपने बादशाह का मुकाबला किया, जहांगीर का मुकाबला किया, उमरा का मुकाबला किया, बहुत साजिशें भी हुई, आपको जेल में भी जाना पड़ा मुजद्दद अफसानी रहमतुल्लाह अलैह को। ये खुद एतमादी और पेश बीनी ये है कि पहले ही आपने आपकी जो बसारत है आपको बता दे, आने वाले हालात इस तरह हो सकते हैं। पता था मुजद्दद अफसानी को जिद्दैन को जमा करने में मुजमर जो खतरात थे कि ये दोनों जिद्दें जमा की जा रही हैं सल्तनत के अंदर, बरसगीर के अंदर, इस्लाम के अंदर, तो इसका मतलब ये है कि इसके असरात अच्छे नहीं होंगे। पेश पहले को कहते हैं बीनी, देखना, पहले देख लेना, समझ आ गई बात की। पेश बिनी, पेश पहले को कहते हैं कमो पेश, तो पेश पहले को कहते हैं और बिनी देखने को, कि किसी चीज को पहले ही भांप लेना, किसी नतीजे को पहले ही समझ लेना। जैसे आपने क्लास टेस्ट, सर ने टेस्ट लिया था, आपकी पेश बिनी होती है कि भाई, या उस्ताद की भी पेश बिनी होती है कि मेरा ये जो तालिब इलम है ये किस पानी के, कितने पानी में है, दूरंदेशी भी कह सकते हैं। चले जी, क्यादत की दो बड़ी सियासत है। अगर आपने क्यादत करनी है, कोई तहरीक की क्यादत करनी है, आपने लीडरशिप करनी है, लीडरशिप की ये दो बहुत बड़ी ये एक सलाहियतें हैं होती हैं एक क्यादत की, लीडर की, कि वो खुद एतमाद होता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस उसके अंदर होता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस और प्रिडिक्शंस की पावर उसके पास होती है कि भाई ऐसा हो सकता है, ऐसा होने वाला है, ऐसा हो जाना है जैसे हालात चल रहे हैं। ठीक है, कि वो उसके मुताबिक फिर अपने अमली इख्तियार करता है। सर सैयद अहमद खान दोनों से पैरावर थे, सर सैयद अहमद खान भी थे, मुजद्दद अफसानी भी थे, शाह विल मस्जिद दिल्ली भी थे, और पेश बीनी
क्यादत की दो बड़ी सलाहियतें होती हैं। आप किसी भी क्यादत के सरबराह की अगर कहीं से भी कोई भी हिस्ट्री पढ़ें तो आपके अंदर ये बात हो कि अंदर इसके अंदर खुद एतमादी थी या नहीं थी, पेशबीनी थी या नहीं थी, ये उसके फैसले। फिर तालीम तरबियत के बाद, तालीम तरबियत हासिल की आपने, इब्तदाई तालीम आला तालीम भी की, फिर 1835 में आपने कचहरी में नायब मुंशी की हैसियत से मुलाजमत का आगाज़ किया। नायब मुंशी, नायब मुंशी की वैकेंसी पे आप हायर हुए, वहीं पे रहे। फिर 1846 में चीफ जज बना दिया गया आपको, वहीं पे चीफ जज आपको बना दिया गया। फिर 1857 की जंग आज़ादी और 1876 में रिटायरमेंट के बाद अपनी तमाम तर तवज्जो मुसलमानों की सियासी अदबी, समझ आ गई है यहाँ तक आपको? ये वही बातें अपने पहले मैट्रिक और इंटर में भी पढ़ी हैं। तालीम तरबियत के बाद 1835 में आपने कचहरी में, 1835 में कचहरी में नायब मुंशी से मुलाजमत का आगाज किया। बाद में आपको चीफ जज बना दिया गया, जस्टिस, ठीक है। तब सावन कर दिया है और उसमें जब हालात देखते हैं मुसलमानों के, पसपाई हुई, मुसलमानों का जवाल आ गया, वो देखा और उस पर 1876 में आप रिटायर हुए प्रॉपर। जब रिटायर हो गए, रिटायरमेंट के बाद अपनी तमाम तवज्जो मुसलमानों की सियासी, मुसलमानों की सियासी, समाजी और तालीमी तरक्की के लिए आपने वक्फ कर दी। कि मुसलमान जो है ना वो सियासी लिहाज से भी कमज़ोर हो चुके हैं 1857 की जंग आज़ादी के बाद, और माशरती तौर पर भी पेराह रवि का शिकार है, तालीमी तौर पर भी पीछे रह गए। तहरीक अलीगढ़ की खिदमात क्या क्या है? सैयद अहमद का नुक्ता नज़र था कि मुस्लिम कौम की तरक्की की राह जदीद अलूम के असूल और मुसलमानों के अंग्रेज़ों के साथ समझौते के जरिए ही हमवार हो सके। नज़र ये था कि जो मुसलमान हैं उनकी तरक्की, डेवलपमेंट की तरक्की करनी है मुसलमानों ने। आपका नुक्ता नज़र ये था कि वो क्या करें, जदीद अलूम हासिल करें और अंग्रेज़ समझौता कर लें, क्योंकि इस वक्त हुक्मरान जो हैं वो अंग्रेज़ हैं, और दूसरा है कि ना चाहें और तालीम की तरफ ज़्यादा तवज्जो दें, इलम की तरफ आ जाए, इलम स्कूल कॉलेज में एडमिशन लें, और मुस्लिम मान तरक्की करना चाहते हैं, अच्छी जगह पहुंचना चाहता है, मुकाम हासिल करना चाहते हैं, तो पहले वो इलम हासिल करें। देखिए बच्चों, ये वही तालीमात हैं सैयद अहमद खान की, वही तालीमात हैं जो कुरान ने दी हैं, जो हदीस से दी हैं, जो दाता अली जबेरी रहमतुल्लाह ने अपनी किताब कशफुल महजूब में दी। कुरान की पहली वही नजर होती है, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, पढ़ो, तो इलम की तरफ आओ, तालीम हासिल करो। हदीस में भी जब किताबें हम हदीस की तरह मुस्तनद किताबें इमाम बुखारी की, सही बुखारी शरीफ की, उसको पहला चैप्टर जो वो किताबुल इल्म है, इलम के हवाले में हदीस मौजूद है। उसमें दादा अली जबेरी रहमतुल्लाह की जो कशफुल महजूब है उसमें भी पहला चैप्टर जो है ना वो इलम के असूल की तरफ उसमें ही है। पहली बात ही जो अल्लाह के बंदों की होती है वो यही होता है कि लोगों इलम की तरफ आ, इलम हासिल करो, समझ बूझ हासिल करो। तो सैयद अहमद खान का नुक्ता नज़र भी यही था। आपने फरमाया मुस्लिम कौम की जो तरक्की है ना मुसलमानों की, वो ये है कि जदीद इलम हासिल करें, जदीद इलम हासिल करें और मुसलमानों के अंग्रेज़ों के साथ समझौता कर लें, क्योंकि वो हुक्मरान है या महकूम हो गए हैं मुसलमान, उनके खिलाफ सरेआम ना जाएं। अभी फ़िलहाल वक्त ये है कि उसके साथ समझौता कर लें, ठीक है, तो इनकी तरक्की मुमकिन है। फिर आपने फरमाया आपने मुसलमानों को साइंस की, दीनी उलूम के अलावा भी साइंस जो है, लिटरेचर जो है उस पर, और मुआशरती उलूम की तरफ रागब किया। अंग्रेज़ी तालीम को मुसलमानों की कामयाबी के लिए जीना करार दिया ताकि हिंदुओं हासिल कर सके। मुसलमान अंग्रेज़ों के खिलाफ अंग्रेज़ी जबान से भी नफरत करते थे, लेकिन आपने मुसलमानों को बताया कि नहीं, जदीद जो दौर जा रहा है तो आपको
जदीद इलम हासिल करने, तो वो साइंस माल अंग्रेज़ों ने अपनी जुबान में उनको ट्रांसलेट कर लिया हुआ है। अगर आपको सीखने हैं तो आपको उनकी जुबान पर सीखनी पड़ेगी जिसमें वो इलम है, उलूम है। वो इलम सीखने के लिए आपको वो जुबान हासिल करनी पड़ेगी पहले। तो मुसलमानों की कामयाबी जो है, डेवलपमेंट मुसलमानों की सक्सेस इसमें है कि वो जदीद उलूम हासिल, साइंस भी, जदीद अदब भी और माशरती उलूम की तरफ आपने रागब किया, अंग्रेज़ी तालीम को लाजमी करार दिया ताकि वो हिंदुओं के बराबर माशरती और माशी दर्जा हासिल कर सकें। आगे चलें, तालीमी खिदमात आपको आती है, मुरादाबाद का स्कूल कायम किया, ठीक है, 1800 कब किया, 1959 में मुरादाबाद का स्कूल कायम किया था आपने। फिर गाजीपुर स्कूल का कायम आपने तीन साल में एक और स्कूल कायम कर दिया जी, गाजीपुर स्कूल का क्याम, ठीक है। और फिर साइंटिफिक सोसाइटी आपने बनाई 1863 में, ये भी गाजीपुर में आपने बनाई थी, गाजीपुर स्कूल बनाया थे और 1862 में, और अगले साल यहाँ पे एक साइंटिफिक सोसाइटी बना दी। इसका काम ये था कि इस सोसाइटी ट्रांसलेट करते थे उर्दू में, यहाँ पे एक यूनियन बनाई, एक कमेटी बनाई असातिज़ा की, उनका काम यही था कि वो सही हो। बशाना ना चल सके, निमरा ये बात गलत है, शाना बशाना का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना, शाना के बशाना, शाना बशाना की बात तो है नहीं, क्योंकि वो ये कोई भी नहीं चाहता था, ना अंग्रेज चाहते थे कि हिंदू मुसलमान हमारे शाना, शाना इसको कहते हैं शाने, ये शान कहते हैं, ये शाने की हड्डी होती है जिसको हम क्लेविकल बोलते हैं ना, हाँ क्लेविकल ही कहते हैं इसको, इस वाली हड्डी को शाना, या ये आप कह लें स्कैपुला, ये शाना, शाना शाना इसके साथ, ना अंग्रेज चाहते थे ना हिंदू चाहते थे कि मान हमारे शाना बशाना हो जाए, या अंग्रेज के हम शाना, शाना बशाना वाली बात है ही नहीं कहीं, सिर्फ ये था कि उनके उनकी बराबरी का उनका मुकाबला कर सकें, उलूम हासिल करके, उनके साइंसी उलूम हासिल करके आला ओहदे हासिल कर लें, जहाँ पे जब वो कंसी आती है तो उसका सारा वो क्राइटेरिया होता है, आपने ये इतना इलम, इतना डिग्री, ये डिग्री आपके पास होनी चाहिए, या रिसर्च का ये वर्क आपके पास होना चाहिए। जब मुसलमान तो डिग्री थी नहीं, रिसर्च थी नहीं, कोई तकीक और रिसर्च पेपर था ही नहीं उनके पास, तो आपने कहा कि ये हासिल करो, उनके बराबर आओ, मुकाबला करो फिर उनके साथ, ठीक है। शाना बशाना तो तीनों कौमों में से कोई भी नहीं चाहता था, ना ईसाई अंग्रेज चाहते थे मेरे कि ये शाना बशाना हमारे हैं, ये हम उनके शाना बशाना, ना मुसलमान चाहते थे ना हिंदू चाहते थे। आगे चलते हैं जी, साइंटिफिक सोसाइटी आपको पता है इसके काम क्या थे, साइंटिफिक से मुराद यही है कि वो साइंसी उलूम को, जदीद मगरबी उलूम को मशरकी उलूम में ट्रांसलेट करते थे, इनका ये काम था। वो बहुत सारी किताबों का, बहुत सारे किताबें उन्होंने ट्रांसलेट कर दी, यहाँ पे एक सरमाया एक मौजूद हो गया बरसगीर के अंदर। फिर अगली बात, मैंने वक्फा ही नहीं लिया देख लें, अच्छा जी बात आपको इम्पोर्टेंट वो ये है, ये गाजियाबाद में स्कूल गाजीपुर, लेकिन बाद में 1876 में जब रिटायर हो गए, वो भी आप अलीगढ़ में फिर आपने शिफ्ट कर लिया, साइंटिफिक सोसाइटी का मरकजी दफ्तर जो है अलीगढ़ में 1876 में मुंतकिल कर लिया आपने। आगे चलते एम ए ओ हाई स्कूल की बुनियाद रखी 1875 में, 1875 में, फिर यही दो साल बाद 1877 में
ये कॉलेज का दर्जा इसको दे दिए गए, हाई स्कूल को गए थे, ये हाई स्कूल था 1875 में। तो इसको फिर दो साल बाद 1877 में कॉलेज का दर्जा भी दे दिया गया। आगे चलते हैं, मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस, ये सारी बातें आपने पहले पढ़ी हुई हैं, आपकी किताबों में भी लिखी है, मैं इस पर ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करूँगा। ये इस पर आप दो दो तीन तीन लाइन होती हैं। 1800 ये बनी थी मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस, 1886 में ये बनी थी। ये एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस जो थी ना, कॉन्फ्रेंस से मुराद ये है कि एक कमेटी थी, एक तंजीम थी, ये एजुकेशनल का मतलब है कि एजुकेशन की, ये फंड इकट्ठे करती थी। मोहम्मदन से मुराद कि ये इसको मोहम्मदन, दरअसल मुसलमानों को अंग्रेज़ जो है ना वो मोहम्मदन कहते थे, ये मोहम्मदन है, मोहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को की पैरवी करने वाले मोहम्मदन है। हाँ जी रोशन है, ये 1920 में यूनिवर्सिटी भी बन गई थी, इस्टेब्लिशमेंट और MAO कॉलेज 1877 में। अलीज़ा बिल्कुल सही कहा आपने, रोशन आपने भी सही कहा है 1920 में, लेकिन उस वक्त बदकिस्मती से ये दिन 1920 का जो दिन था यूनिवर्सिटी वाला, सर सैयद अहमद खान ना दे सके, लेकिन उनके पैरोकारों उसी कॉलेज को फिर आगे बढ़ाया और 1920 में यूनिवर्सिटी का इसको दर्जा भी दिया इसमें। अच्छा, मोहम्मदन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस फंड इकट्ठे करती थी, रकमें इकट्ठी करती थी बड़े सगीर के लिए, और लोगों को मोटिवेट करना, जो सरमायादार लोग थे उनको मोटिवेट करना कि भाई इस तंजीम का हिस्सा बने, इनको इस तरफ लेकर आना। तालीमी ज़रूरियात पूरी करने के लिए जो चीज़ों की ज़रूरत थी वो मोहम्मदन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस पूरी करती थी, ठीक है, जितना सरमाया चाहिए होता था वो ये मोहम्मदन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस मुहैया करती थी, इकट्ठा भी करती थी पर मुहैया भी करती थी। इसी मोहम्मदन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस के फंड की वजह से और बहुत सारे इदारे बने, जैसे लाहौर में इस्लामिया कॉलेज बना, कराची में सिंध मुस्लिम मदरसा बना, ठीक है, पेशावर में इस्लामिया कॉलेज और कानपुर में हलीम कॉलेज कायम हुआ। ये सारे कॉलेजेस मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, आप लिख लीजिएगा, लाहौर में इस्लामिया कॉलेज, मोहम्मदन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस से जो फंड हासिल हुआ, मैं उससे बात कर रहा हूँ सर, तहलीके अलीगढ़ की खिदमात तो और भी कॉलेजेस मौजूद हैं मुझे, लेकिन इस फंड से जो कॉलेजेस बने वो लाहौर इस्लामिया कॉलेज, सिंध मुस्लिम मदरसा कराची, पेशावर में इस्लामिया कॉलेज और कानपुर में हलीम कॉलेज, हलीम कॉलेज। अगला हमारा जो है अदब खिदमात, अदब का मतलब आपने लिटरेचर लिखा, किताबें लिखी और कुछ रिसाले लिखे, ये सब अदब में आएंगे, अदबी खिदमात। आप रहमतुल्लाह अलैह, सर सैयद अहमद खान रहमतुल्लाह अलैह भी, क्योंकि अच्छे बुजुर्ग थे ये भी, इसलिए इनको भी रहमतुल्लाह अलैह के नाम लगभग ही से ही नाम के साथ रहमतुल्लाह अलैह कहा जाता है। तो अदबी खिदमात में खुतबात अहमदिया आपकी एक जो कावश थी, ये थी खुतबात अहमदिया, अहमद हज़रत सल्लम का नाम अहमद है, खुतबात हज़रत सल्लम के अहदीस कह लें, हज़रत सल्लम की बातें तो हम नहीं कहेंगे, हज़रत सल्लम की अहदीस ही हैं सारी, अहदीस आप सल्लम की जो फरमान है वो इकट्ठे करके आपने एक के आदेशें थी। खुतबात अहमदिया वो किताब थी जो आपने एक किताब के मुकाबले में ये किताब लिखी, वो सल एक शख्सियत थी विलियम मेयर भी कुछ नाम है उनका, अंग्रेज शख्सियत थी, ये मुस्तशरक था, एक इस्तशराक इसका शोबा था तहकीक का। उसने एक किताब लिखी थी लाइफ ऑफ मोहम्मदन के नाम से, के मोहम्मद लाइफ ऑफ मोहम्मद लाइफ ऑफ मोहम्मद सल उसका उसको भी सर का खिताब दिया गया था, वो पढ़ा लिखा शख्स था। तो
उसने किताब लिखी लाइफ ऑफ मोहम्मद, उस में उसने बहुत सारी गुस्ताखियाँ की रसूल सल्लम की ज़िंदगी में, आप के अजवाज मुतहरात को लेकर के इतनी ज़्यादा शादियाँ की, आप सल्लम के जज्बात को लेकर उसने बहुत सारी गुस्ताखियाँ की आप सल्लम के ऊपर, आप सल्लम की निजी ज़िंदगी को लेकर, आप सल्लम की तजारती ज़िंदगी को लेकर उसने बहुत सारी गुस्ताखियाँ की आप सल्लम के ऊपर एतराज़ात किए। उन एतराज़ात का जवाब दिया उसके मुकाबले में किताब लेकर खुद बात अहमियत अहमदिया के नाम से सैयद अहमद खान ने सलमियर विलियम मेयर के किताब लाइफ ऑफ मोहम्मद के मुकाबले खुद बात अहमदिया लिखी। तबीनुल कलाम नंबर दो पे आता है, हज़रत सल्लम के ज़ात पे आपने किताब लिखी, फिर तबीनुल कलाम ये किताब आपने लिखी, ये किताब सॉरी किताब नहीं है, ये एक तफसीर है कुरान की सॉरी बाइबल की। तबीनुल कलाम जो है, सीधा हो जाऊँ मेरे अल्फाज स्किप हो रहे हैं, तबीनुल कलाम जो है ये आपने किताब सॉरी तफसीर लिखी, बाइबल की तफसीर लिखी आपने। लिखने का मकसद ये था कि अंग्रेज़ों और मुसलमानों के ताल्लुकात में बहाली हो जाए, अंग्रेज़ ज़रा खुश हो जाएंगे, उनके मज़हब के ऊपर भी एक ऐसी किताब लिखी है, उसी लिखी है कि समझ बूझ में आसानी हो जाती है बाइबल को समझने में, ठीक है। तो तबीनुल कलाम जो है वो आपने बाइबल पर एक तफसीर लिखी जिसको तबीनुल कलाम कहा जाता है। इसका मकसद यह था कि मुसलमानों अंग्रेज़ों के दरमियान ताल्लुकात को बेहतर करने को करीब लेकर आना। जी दूसरा रिसाला तहजीबुल अखलाक, तहजीबुल अखलाक नाम से जाहिर है कि इसके अंदर किताब इस रिसाले में बुक में क्या चीज़ होगी कि अखलाकियात बताई गई थी मुसलमानों को कि आपको दीनी लिहाज से आपको आपके अंदर ये अखलाकियात होनी चाहिए, नबी इस्लाम के हवाले इस्लामी तहजीब के जो अखलाकियात हैं। जब आप 1870 में इंग्लिस्तान से वापस आए, 1870 में आप इंग्लिस्तान से वापसी पर सैयद अहमद खान ने तहजीबुल अखलाक नाम रिसाला लिखा जिसके और समाजी इसलाकी खाने के लिए आपने चम्मच और कांटा का इस्तेमाल करने का तरीका आपने बताया कि इस तहजीब से खाने के तहजीब आपने बताई मुसलमानों के इस अंदाज में खाना चाहिए। अखलाकी और समाजी तौर पर इस्लाह की मुसलमानों के अखलाकियात को बेहतर किया, माशरती बुराइयों थी मुसलमानों के अंदर उनको ख़त्म किया, उस रिसाले में निशानदही की गई कि यही है मुसलमानों के अंदर मुसलमानों के दिनों से गैर मुसलमों के लिए तासुबात ख़त्म करने की कोशिश की कि गैर मुसलमों के साथ तासुब नहीं होना चाहिए, रवादारी का सलूक अख्तियार करना चाहिए। रिसाला तहजीबुल अखलाक मुसलमानों के अखलाक तहजीब को बेहतर करने के लिए जद्दोजहद की एक कोशिश की सर सैयद अहमद खान ने इस रिसाला के जरिए से, ठीक है। फिर रिसाला असबाब बगावत हिंद, ये आपने इस रिसाले में उन असबाब का जिक्र किया जो 1857 की जो जंग आज़ादी लड़ी गई थी जिसकी ज़िम्मेदारी मुसलमानों पर डाली गई कि मुसलमानों ने बगावत की थी अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, तो 1857 की जंग जो ना वो ही सिर्फ मुसलमानों की बगावत की वजह से हुई। आपने फरमाया नहीं है, कुछ असबाब थे जिसमें हिंदुओं ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था आपके अंग्रेज़ों के खिलाफ, जी बिल्कुल। आयन अकबरी भी लिखी है लीजा शौकत और आपने तफसीर कुरान भी लिखी है सैयद अहमद खान की, आपकी तफसीर कुरान जो है ना उर्दू जबान अभी शायद मेरा ख्याल मैंने आगे लिखा ही होगा, अभी हम पढ़ेंगे अभी मजहबी खिदमात में उसके। अच्छा जी रिसाला असबाब बगावत हिंद में आपने जो हिंदुस्तान में जो बगावत हुई है 1857 की जंग आज़ादी जो हुई उसमें आपने असबाब का जिक्र किया कि जिस वजह से अंग्रेज़ों के खिलाफ मुसलमानों ने और हिंदुओं ने मिलकर जो जद्दोजहद की, ठीक है, ताकि अंग्रेज़ों
کے ذہنوں سے یہ چیز یہ بات نکال دی جائے، ان کو باور کروایا جائے کہ صرف مسلمانوں نے انگریزوں کے خلاف بغاوت نہیں کی تھی، ہندوؤں نے بھی پورا پورا ساتھ دیا تھا، پورا پورا حصہ لیا تھا آزادی کا ہندوستان سے انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کے لیے۔ تو اس رسالہ میں اسباب بغاوت ہند میں آپ کے پاس، یہ آپ نے پڑھا، یہ ساری باتیں، مزید ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کسی کو نہیں آتی کسی جگہ سے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، لیکن یہ وہی باتیں ہیں جو آپ نے میٹرو کے انٹرویو میں پڑھی ہیں۔ پھر اثار الصنادید کتاب ہے، ایک اثار الصنادید ہے، اس میں آپ نے معاشرتی، اس میں مسلمانوں کی معاشرتی اصلاح کے لیے آپ نے، جیسے معاشرتی اصلاح کے لیے آپ نے رسالہ تہذیب الاخلاق لکھی، اسی طرح آپ نے اثار الصنادید کے نام سے ایک کتاب لکھی، یہ بھی معاشرتی اصلاح کے لیے تھی، اثار الصنادید۔ اچھا جی، پھر اردو زبان میں ترجمے کیے آپ نے بہت ساری کتابوں کے، جیسے کہ میں نے آپ کو اس کے زمر میں بتایا نا، آپ کو سائنٹیفک سوسائٹی کا جو کام تھا کہ وہ انہوں نے اردو زبان میں بہت ساری مغربی کتابوں کا، سائنسی کتابوں کا اردو زبان میں ترجمہ کیا یہاں پہ، اور اچھا خاصا سرمایہ جمع کر لیا ترجمہ کر کے۔ سماجی اور معاشرتی اور سیاسی خدمات جو ہیں، سماجی معاشرتی سماج ایک ہی بات ہے، اور سیاسی خدمات کیا تھے سید احمد خان کی؟ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد مسلمانوں کے لیے بے شمار معاشرتی اور سیاسی خدمات سر انجام دیے آپ نے۔ رسالہ اسباب بغاوت ہند ہم نے پہلے بات کر لی ہے، لائف محمدن آف انڈیا، یہ بھی آپ نے ایک کتاب لکھی، لائف محمدن آف انڈیا جیسی کتابیں لکھی، جس کا مقصد مسلمانوں کی مذہبی ترقی کے ساتھ ساتھ مسلمانوں انگریزوں کے تعلقات کو بہتر کرنا، یہ بات ہم پیچھے بھی کر چکے ہیں۔ لائل محمدن آف انڈیا، انڈیا کے جو مسلمان ہیں ان کی جو سچائی ہے، لائل لائلٹی جو ہے، ٹھیک ہے، اس کتاب کا معنی یہ ہے، اور اس کا مقصد کتاب لکھنے کا بھی یہ تھا کہ مسلمانوں کی ترقی اور مسلمانوں کے انگریزوں کے ساتھ تعلقات بہتر کرنا، مسلمانوں اور انگریزوں کے درمیان تعلقات بہتر بنانے کی کوشش کی گئی، یہ سیاسی خدمات تھی۔ آپ نے وربل بھی ان کے ساتھ بات چیت کر کے، انگریزوں انگریز حکمرانوں کے ساتھ بات چیت کر کے، ذرائع سے، مختلف ذریعے سے، آپ نے انگلستان کے دورے کر کے بھی آپ نے قریب کیا انگریزوں اور مسلمانوں کے تعلقات کو ایک دوسرے کے ساتھ قریب کیا۔ پھر ملازمتوں کی فراہمی جو خدمات میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آپ نے کوشش کی ہندوستان میں ہندوؤں کے مقابلے میں انگریزوں سے آپ نے مسلمانوں کے لیے ملازمتوں کے دروازے کھلوائے، مسلمانوں کا کوٹا یا آپ کہہ لیں، یا مسلمانوں کو، مطلب دونوں طریقے سے، ایک تو مسلمانوں کو پہلے تعلیمی لحاظ سے ان کو کہا کہ آپ آگے بڑھیں، ڈیولپمنٹ حاصل کریں، اور پھر تعلیم جو سیٹیں تھیں گورنمنٹ کی، اس میں بھی آپ نے بہت ساری جگہ پر مسلمانوں کو ایڈجسٹ کروایا، مسلمانوں کی ملازمتوں کے لیے جو ہے نا آپ نے بہت کارنامے سر انجام دیے، سرکاری ملازمتیں دلوائیں مسلمانوں کو، یہ ایک معاشرتی بھی خدمت تھی اور سیاسی طور پر بھی آپ کی ایک اچھی خدمت تھی، ملازمتوں کی فراہمی۔ پھر یتیم خانوں کا قیام، آپ سر سید احمد خان کی ایک معاشرتی خدمت یہ بھی ہے، بہت سارے یتیم خانے آپ نے جہاں پہ یتیموں کی پرورش کی جاتی ہے، ان کو تعلیم و تربیت سے آراستہ بھی کیا جاتا، سیاست سے دور رہنے کا مشورہ بھی دیا آپ نے مسلمانوں کو شروع میں، کہ وہ یوں ہی سیاست میں آ کر اپنا مستقبل خراب نہ کریں، پہلے آپ اس قابل ہو جائیں، علم شعور حاصل کر لیں، سمجھیں پہلے کہ کیا کیا سیاست ہو رہی ہے، اس کے بعد پھر آپ سیاست میں حصہ لیں۔ سیاست میں سے دور رہنے کا مشورہ آپ نے دیا، جو جس پر لوگوں نے عمل کیا اور اس کے واقعی مثبت اثرات ظاہر ہوئے۔ پھر ہندو مسلم اختلافات، ان کو ختم کرنے کی آپ نے از حد کوشش کی، اردو ہندی تنازع ہوا، ہندوستان جب 1857 کی جنگ آزادی کے بعد ہندوؤں کا یہ تھا کہ برے صغیر میں جو اردو قومی زبان کے طور پر رائج ہے، اس کو ختم کر کے ہندی کو قومی زبان کا درجہ دیا جائے یہاں پہ، ٹھیک ہے، ہندی کیونکہ اس سے زیادہ قدیم زبان ہے،
तो इस पे भी, इस तनाजा पर भी बाकायदा इजलास हुए और हिंदुओं का मौकफ खुलकर सामने आ गया कि ये मुसलमानों के हमायती हरगिज नहीं है। ठीक है, फिर सियासी खत्म हिकमत आमली में आपने सैयद अहमद खान की सियासी हिकमत अमल थी, दो कौमी नज़रिया था आपके तनाजुर में, आपके सोच और फिक्र में दो कौमी नज़रिया मौजूद हो गया। जब आपने खास हिंदू मुस्लिम इख्तलाफात को देखा, उर्दू हिंदी तनाज़ा खास तौर पर जब आपके सामने आपने देखा कि बड़े लेवल पर झगड़ा हुआ है, इजलास हो रहे हैं कि उर्दू को ख़त्म करके हिंदी को नाफज किया जाए हिंदुस्तान के में, तो सरकारी ज़ुबान के तौर पर उर्दू को ख़त्म करके, तो आपने क्या किया, आपने अपनी लाहे अमली इख्तियार की सियासी हुकूमत अमली के तौर पर। आपने फरमाया कि बड़े गिर के अंदर दो कौमी आबाद हैं जो दोनों मुख्तलिफ एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। जैसे मैंने नीचे दो कौमी नज़रिया का भी लिखा है कि आप उसके बानियों में शुमार होते हैं सैयद अहमद खान, दो कौमी नज़रिया। ये वही अफकार थे, दो कौमी नज़रिया में भी हम यही आप लिखेंगे कि जो नज़रिया मुजद्दद अलफ़सानी ने दिया था दोनों में खलीज का फ़र्क बयान करके, शाह वली अल्लाह मौहद्दिस देहलवी ने जो बताया था कि मुसलमानों का तशख़्स उसको उजागर करके जो फरमाया था, और सैयद अहमद खान ने उसी को आगे बढ़ाया उन बातों को, फरमाया कि बरसगीर के अंदर दो कौमें आबाद हैं, नज़रिया आपने ये पेश कर दिया। फिर उसके बाद अलहदा कौमी हैसियत भी कि मुसलमानों को अलहदा मुसलमान की अलहदा कौमी हैसियत के वाले सैयद अहमद ने लोकल कौंसलों में नशस्तें महसूस करवाई कि लोकल कौंसल जो थी कौंसलर आजकल भी जो मुंतखब किए जाते हैं उसमें भी मुसलमानों की नशस्तें मखसूस करवाएं कि फ़लाँ सूबे में फ़लाँ इलाके में डिस्ट्रिक्ट में जो कौंसलें होंगी उसमें मुसलमानों के बाद ही फ़लाँ जगह पर ज़्यादा है तो वहाँ पर मुसलमान ही मुसलमानों की नशस्तें आपने मखसूस करवाएं लोकल कौंसलों में। ठीक है, और लहदा कौमी हैसियत में फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस, ये इब्तदा में सैयद अहमद खान को सियासत दूर रहने का, इसलिए उन्होंने 1885 में कायम की इंडियन नेशनल कांग्रेस ने मुसलमानों को गिराने का मशवरा दिया। अच्छा, मुसलमानों को सैयद अहमद खान ने सियासत से अलहदा करने अलहदा रहने का जो मशवरा दिया था उसका एक मकसद उसमें यह भी था कि उस वक्त जो सियासी जमात थी वो एक ही थी, वो थी इंडियन नेशनल कांग्रेस। सैयद अहमद खान ये जान चुके थे कि नेशनल जो कांग्रेस है इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है ये सिर्फ हिंदुओं की जमात है, तो मुसलमानों को इंडिया का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया इसमें कि पूरी इंडिया की नेशनल कांग्रेस है ये, एक इंडिया में मुसलमान भी इंडिया में जो मजहब के लोग भी हैं वह इसका हिस्सा बन सकते हैं, तो मुसलमान भी बड़े लेवल पर इसका हिस्सा बनना शुरू हो गए। तो सियासत से मतलब सैयद अहमद खान तो इसकी इनकी चलाकियों को समझ गए थे, आपने फरमाया था मुसलमानों को क्योंकि तुम सियासत में ना हो इस कांग्रेस से इंडियन नेशनल कांग्रेस से बाज रहो, इससे दूर रहो। ठीक है, तो इस इंडियन नेशनल कांग्रेस में अभी यही बात लिखेंगे कि आपने पाकिस्तान मुसलमानों को यही फरमाया कि इंडियन नेशनल कांग्रेस में शमूलियत न करें, इससे दूर। आज के लिए इतना ही वक्त हो गया है, जुमा का वक्त भी है, बच्चे जो हैं वो दोबारा उनकी हाजिरी लग रही है यहाँ पे, मैं देख रहा हूँ समझेंगे तो भी अच्छी बात है मेरे लिए, मुझसे सवाल भी कम होते हैं, मुझे बोला भी फिर कम कर जाता है, कम बोलूँगा अच्छा रहेगा। अपना ख्याल रखें, अपने अंदर तहकीक और जस्तजू का मादा पैदा करें, वो मादा कैसे पैदा होता है आज की बात यही है, आपके अंदर तहकीक और जस्तजू का मादा पैदा करें, वो कैसे पैदा होता है इसकी प्रैक्टिस की जाती है। कोई भी काम बगैर शेख के बगैर उस्ताद के मुमकिन नहीं होता, बहुत कम मुमकिन हो जाता है, बहुत कम, लेकिन उससे भी हमें मुख्तलिफ ज़राए से कुछ माशरते कुछ हालात वाक़या से हम सीखते हैं।
आपके लिए तो बच्चे मसला नहीं हुआ, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि कुछ बच्चे अब आके अटेंडेंस से उनकी लग रही हैं, शुरू में लगी थी वहाँ, फिर आके वो प्रेजेंट प्रेजेंट दिख रहे हैं यहाँ पे, दरमियान में चले जाते हैं दोबारा फिर आ जाते हैं। तस्वीर साहब वो शुरू में आए थे, अब फिर उनकी प्रेजेंट लग रही है यहाँ पे सामने शो हो रही है। मैं बात कर रहा था कि अपने अंदर तहकीक व जस्तजू का मादा पैदा कैसे करें, तदब्बरून में हम कैसे शुमार हो जाएं, या आखिर में कैसे शुमार हो जाएं उन लोगों में जो तदब्बर करते हैं, जो तफक्कुर करते हैं, जो अकल रखते हैं, जो बसीरत रखते हैं, कैसे शुमार हो जाएं, कैसे बने हम इस तरह के। बड़ा नुस्खा कुरान ने हमें बताया, हदीस ने हमें बताया, अपना तज़किया करें रोज़ाना, अपने आप को अपना मुहासबा पहले करें, अपने आप को सोचें, रात को लेटें तो सोचें आज मैंने क्या गलत किया है, या आज फलां से अगर कोई बात, या फलां ने किसी ने मुझसे बात की है तो मैं किस हद तक अपने सिरात मुस्तकीम पर रहा हूँ, किस हद तक उससे हट गया हूँ या हट गई हूँ, और अगले दिन के लिए लाया अमली तैयार करें। 5-10 मिनट अपने ऊपर शौर लगाएं, अपने ऊपर सोचा करें, अपने आप का मुहासबा किया करें, ये प्रैक्टिस होगी फिर आहिस्ता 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 उस दर्जे तक पहुँच जाएंगे। ये पक्की बात है, ये उसूली बात है, आप उस दर्जे तक पहुंच जाएंगे कि जहाँ पे रुसवाई नहीं है, जहाँ पे नदामत नहीं है, जहाँ पे पसपाई नहीं है। तज़किया नफ्स, ये नफ्स को साफ करना, पाक ने किसी से कोई बात की है जो अगर सिराते मुस्तकीम दीन से हट के बात है तो मांग लें उससे, अगले दिन ही माफ़ी मांगो, इस वक्त मांग लें तो अगले दिन मांग लें। अगर आपको लगता है कि मैं ही सही थी या मैं ही सही था और वो गलत थी या वो गलत था, तो भी आप अदाब का ख्याल रखें, किसी तहकीक व जस्तजू में सबसे पहला जो उसूल है वो अदब का है, सबसे पहला अदब जो उसूल है वो अदब है, अदब करना सीखें। आप छोटे हैं, गलती हो जाती हैं, बड़ों से भी हो जाती हैं, अगर आपकी गलती है माफ़ी मांग लें, अगर उन्होंने किया है तो अदब का लिहाज करें उनके साथ, अदब वाला मामला उनके साथ पेश करें, उनके सबके साथ पेश आए, भाई है, बहन है, घर में कोई है, दोस्तों में कोई है, छोटे हैं तो माफ़ी मांगे, ज़रूर मांगे, इससे आपके नफ्स का तज़किया होगा, और फिर आपका नफ्स भी कल को अगर वो दोबारा रिपीट कर रहा हो तो आपका नफ्स कहेगा नहीं मुझे फिर माफ़ी मांगनी पड़ेगी, मैं फिर शर्मिंदा होने, मैं करता ही नहीं हूँ, मैं करता ही नहीं हूँ ये काम, ये बात ठीक है। 1 बज गया, पूरा वक्त हो गया, आज का दिन का दिन होता है, जुमा का दिन, रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया कि जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी है कि अल्लाह ताला उस वक्त की हुई दुआ को रद्द नहीं करता, कबूल करता है, तो इस दिन ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करना चाहिए, ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने बच्चों को ब्रेक दी थी लेकिन आप ब्रेक कितना है, हर सवाल के ऊपर, हर सवाल के ऊपर, लेकिन हमने इन सब का एक वो भी करना है, टॉपिक का हमने 5 इसकी सर टॉपिक वाइज किया है, ये देखो, नहीं नहीं ये तो सवाल वाइज है ना, जी क्वेश्चन हमने एक जैसे कॉस्ट का है, हां जी, इसके अंदर ये सारे जो है ना वो एक हो गए, ठीक है सर, टोटल ठीक है, कितने बच्चों का इससे कर लेंगे, फिर हो जाता है इंशाल्लाह, हो जाएगा सर, मैं आपको फॉरवर्ड कर दूं, ये 150 होते हैं, 3 में फॉरवर्ड कर दूंगा, जुमे के बाद अगर आप कहते हैं तो मैं आ जाता हूं, इंट्रोडक्शन में आपको फॉरवर्ड करनी है तो इंट्रोडक्शन मुझे फॉरवर्ड ना ही करें, हम कर लेते हैं, अपने वापस आना जुमे के बाद, मैं इधर आ जाता हूं वापस, ठीक है। Thank you.